ସଂଖ୍ୟାବାଦକୁ ଧରି ଆସେ ତାକୁ ରାଣ୍ଡମ୍ ଏରର୍ କୁହାଯାଏ। ତା ନାଁ ରାଣ୍ଡମ୍ କାହିଁକି, କାରଣ କିଛି ବି ହେଇଥାଇ ପାରେ, ଆମେ ଜଷ୍ଟ ଜାଣିନା, ପଜିଟିଭ୍ ହେଇଥାଇ ପାରେ, ନେଗେଟିଭ୍ ହେଇଥାଇ ପାରେ, ବଡ଼ ଏମାଉଣ୍ଟ ହେଇଥାଇ ପାରେ, ଛୋଟ ଏମାଉଣ୍ଟ ହେଇଥାଇ ପାରେ, ସବୁ ସମୟରେ ଅଲଗା ଅଲଗା ଏମାଉଣ୍ଟ ହେଇଥାଇ ପାରେ, ରାଇଟ୍, ତାର କୌଣସି ରିଲେସନ୍ ନାହିଁ। ଆଚ୍ଛା, ତାପରେ ଆମେ ପଢିଲେ ଆବସୋଲ୍ୟୁଟ୍ ଏରର୍ କ'ଣ, ସରି ସିଷ୍ଟମାଟିକ୍ ଏରର୍ କ'ଣ, ସିଷ୍ଟମାଟିକ୍ ଏରର୍ କ'ଣ, Errors which are introduced by habitual mistakes in instruments are called systematic errors. ୟେସ୍, ସେ ଏରର୍ ଯୋଉ ଗୁଡାକ ହାବିଚୁଆଲ ମିଷ୍ଟେକ୍ ଦ୍ୱାରା ହୁଏ, ଯୋଉ ଗୁଡାକ ଇନଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟରେ ଫଲ୍ଟି କାରଣରୁ ହୁଏ, ଯୋଉ ଗୁଡାକ ରଙ୍ଗ ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟାଲ ଟେକ୍ନିକ କାରଣରୁ ହୁଏ, ସେଗୁଡ଼ାକ କୁହାଯାଏ ସିଷ୍ଟମେଟିକ ଏରର। ଆଚ୍ଛା, ରାଣ୍ଡମ୍ ଏରରକୁ ଆମେ ମିନିମାଇଜ୍ କେମିତି କରିବା? ୟେସ୍ ପ୍ରିୟଦର୍ଶିନୀ, ଟେକ୍ ଲିଷ୍ଟ ନମ୍ବର ଅଫ ମେଜରମେଣ୍ଟ, ଟେକ୍ ଏଜ୍ ମଚ୍ ନମ୍ବର ଅଫ ମେଜରମେଣ୍ଟ ଏଜ୍ ପସିବଲ। ଲିଷ୍ଟ ଲେଖିଛନ୍ତି କି? ମୁଁ କହିଥିଲି ଏଟଲିଷ୍ଟ 10 କହିଥିଲି, କମ୍ ସେ କମ୍ 10 ବା 10ରୁ ଅଧିକ ରିଡିଂ, ହଁ, ଆଣ୍ଡ ଟେକ୍ ଏଭରେଜ। ତମେ ପୁରା ଓଲଟା କରିଦେଲେ ତାର ମିନିଙ୍ଗକୁ। ମୁଁ କହିଥିଲି ଅଧିକରୁ ଅଧିକ ରିଡିଂ ନବ, କମ୍ ସେ କମ୍ 10 ଏ ପ୍ରକାର ମୁଁ କହିଥିଲି। ତମେ ସେ 10 ତାକୁ ଛାଡ଼ିଦେଲ, ତମେ କହିଲ ସବୁରୁ ଲିଷ୍ଟ ରିଡିଂ ନବ, ପୁରା ମିନିଙ୍ଗ ଓଲଟା ହେଇଗଲାନି। ସିଷ୍ଟମେଟିକ ଏରର୍ କୋଉ ପ୍ରକାର ମିନିମାଇଜ୍ କରିବ, ଜିଜ୍ଞାସା ନାହିଁ, ସିଷ୍ଟମେଟିକ ଏରର୍ କୋଉ ପ୍ରକାର ମିନିମାଇଜ୍ କରିବ, ମେଜର ଭାଲ୍ୟୁରୁ ସବଟ୍ରାକ୍ଟ କରିଦେଲେ ସେ ବାହାରି ପଡିବ, ରାଇଟ୍। ଆଚ୍ଛା, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ନେକ୍ସଟ ଟାଇପ୍ ଆଉ କୋଉ କୋଉ ପ୍ରକାର ଏରର୍ ସବୁ ମେଜରମେଣ୍ଟ କରାଯାଏ ସେଗୁଡାକୁ ଯିବା। ଆଚ୍ଛା, ଆମର ଇଙ୍କ କୁଆଡେ ଗଲା, ଇଙ୍କ ଇଙ୍କ ପକେଇଲେ ଏଗୁଡାକରେ ତ ନେକ୍ସଟ ଆମର ହଉଛି, ଆମେ ପଢୁଛୁ ମେଜରମେଣ୍ଟ ଅଫ ଏରର। ମେଜରମେଣ୍ଟ ଅଫ ଏରର ରେ କାଲି ଆମେ ପଢିଲେ ମିନ୍ ଆବସୋଲ୍ୟୁଟ ଏରର ପଢିଲେ, କାଲି ଆମେ ପଢିଲେ କଣ, ମିନ୍ ଆବସୋଲ୍ୟୁଟ ଏରର। ଆକୁ ଆମେ କଣ ଲେଖିଲେ, ଆମ ବହି ଆକୁ ଲେଖେ ଡେଲ୍ଟା ଏ ମିନ୍, ଏ ପ୍ରକାର କରିକି ଲେଖେ। ଏଇଟା କେମିତି କ୍ୟାଲକୁଲେଟ କରାଯିବ କାଲି ଆମେ ପଢିଲେ, ରାଇଟ୍। ସେ ଲାଇଟ୍ ଟା ବନ୍ଦ କରିକି ଏ ଲାଇଟ୍ ଟା ଅନ୍ କଲ, ତ କାଲି ଆମେ ପଢିଲେ ମେନ୍ ଆବସୋଲ୍ୟୁଟ ଏରର କୋଉ ପ୍ରକାର ବାହାର କରାଯିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ପଢ ରିଲେଟିଭ ଏରର, ରିଲେଟିଭ ଏରର, ରିଲେଟିଭ ଏରର ମାନେ କଣ, ଇଏ ହଉଛି ଏରର ବାଇ ଟ୍ରୁ ଭାଲ୍ୟୁ, ଇଏ ହଉଛି ରିଲେଟିଭ ଏରର। ପରସେଣ୍ଟେଜ ଏରର ମାନେ କଣ, ପରସେଣ୍ଟେଜ ଏରର ମାନେ ଇଏ ହଉଛି ରିଲେଟିଭ ଏରର ବାଇ ଟ୍ରୁ ଭାଲ୍ୟୁ ଇଣ୍ଟୁ 100। ମନେ ରହିବ, ଆର ଯଦି ଉଦାହରଣ ନେଇଯିବା, କାଲି ଦେଖିଲ, କାଲି ଆମେ ପୁରା ଗୋଟେ ଟେବୁଲ କରିଥିଲେ ନା, ଦୂରଦର୍ଶନ ତାଙ୍କ ନଥିଲ ନା, ହ୍ୟାଲୋ, ହଁ, ତ କାଲି ମୁଁ ସେ ଟେବୁଲ ଟା ଦେଇଥିଲି, ଚାଲ ସେ ଟେବୁଲ ପାଇଁ ଫଟାଫଟ ଏସବୁ କ୍ୟାଲକୁଲେଟ କରିବା। ଟିକେ ଡେଫିନେସନ ଲେଖି ସାରିଲ କି, ଲେଖ ଜଷ୍ଟ ରିଲେଟିଭ ମାନେ ଯାହା ମେନ୍ ଆବସୋଲ୍ୟୁଟ ଏରର ଆସିଥିଲା ବାଇ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଭାଲ୍ୟୁ, ପରସେଣ୍ଟେଜ ଏରର ମାନେ ଯାହା ମେନ୍ ଆବସୋଲ୍ୟୁଟ ଏରର ଆସିଥିଲା ବାଇ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଭାଲ୍ୟୁ ଇଣ୍ଟୁ 100, ମାନେ ଇଏ ହଉଛି ରିଲେଟିଭ ଏରର ଇଣ୍ଟୁ 100। ଯୋଉ ପ୍ରକାର ଡେ ଟୁ ଡେ ଲାଇଫ ରେ ଯୋଉ ପ୍ରକାର ରିଲେଟିଭ ଆଉ ପରସେଣ୍ଟେଜ କ୍ୟାଲକୁଲେଟ କରାଯାଏ। ଆଚ୍ଛା, ତ କାଲି ମୁଁ ରିଡିଂ ଗୁଡାକ ଦେଇଥିଲି, କଣ କଣ ସବୁ ରିଡିଂ ଗୁଡାକ ଦେଇଥିଲି ମନେ ପକେଇଲ, ରିଡିଂ ଗୁଡା ଦେଇଥିଲି 10 ପଏଣ୍ଟ, ଆଚ୍ଛା 15.5 ଦେଇଥିଲି। କାଲି ମୁଁ ରିଡିଂ ଗୁଡାକ ଦେଇଥିଲି ଯେ ଗୋଟେ ଲେନ୍ଥ ମେଜର କଲାଗଲା, ଗୋଟେ ରଡ୍ ର ଲେନ୍ଥ ଅଫ ରଡ୍ ମେଜରମେଣ୍ଟ କରାଗଲା, ଆଉ ସେ ଭାଲ୍ୟୁ ଗୁଡାକ ଆସିଲା 15.5, 15.6, 15.4, 15.6, 15.4। ତ ଏଗୁଡାକ ପାଇଁ ଚାଲ କ୍ୟାଲକୁଲେଟ କର, ଏଗୁଡା ପାଇଁ କ୍ୟାଲକୁଲେଟ କର। କାଲି ଆମେ କ୍ୟାଲକୁଲେଟ କରିଥିଲେ, ସବୁଠୁ ପ୍ରଥମେ ଆମେ ଏ ବାର କ୍ୟାଲକୁଲେଟ କରିବା, ଏ ବାର କେତେ ଆସିଥିଲା, ଟ୍ରୁ ଭାଲ୍ୟୁ କେତେ ଆସିଥିଲା, ଏଭରେଜ ନେଇକି କ୍ୟାଲକୁଲେଟ କରିଥିଲେ 15.5 ଆସିଥିଲା। ଆଚ୍ଛା, ତାପରେ ଆମେ ଏରର କ୍ୟାଲକୁଲେଟ କରିଥିଲେ,
एरर कैलकुलेट करथले केते आसला एडे आसला 0 एडे आसला 0.1 एडे -0.1 एडे 0.1 एडे -0.1 विभुदर्श तमर मन पडुछि यस सर तापर हम एब्सोल्यूट एरर काढथिले ये 0 आसला 0.1 आसला 0.1 आसला 0.1 आसला 0.1 आसला तापर हम मेन एब्सोल्यूट एरर बाहर करथिले काली खाली मेन एब्सोल्यूट एरर बाहर करथिले कोन ए सबुर एवरेज नैथिले जहाँ एब्सोल्यूट एरर आसी तार मीन मीन माने एवरेज केते आसीथिला 0.08 आसीथिला ताको हम लिखिथिले नियरली 0.1 राइट तापरे आमे जदि से पचारबो लेंथ ऑफ रॉड ताले लेंथ ऑफ रॉड को हम को प्रकार लिखुथिले हम लेंथ ऑफ रॉड को हम ए प्रकार लिखुथिले जार ट्रू वैल्यू केते ना र ट्रू वैल्यू होची 15.5 आ एरर केते ना प्लस माइनस 0.1 सेंटीमीटर ए प्रकार हम खाली लिखिथिले लेंथ रॉड को अच्छा एडा होची ट्रू वैल्यू एडा केते एरर थाई पारे वर्तमान आज हम पढुछंती रिलेटिव एरर कोन आ परसेंटेज एरर कोन अच्छा तो रिलेटिव एरर कोन होबो कहिलो रिलेटिव एरर फार्मूला कोन थिला अच्छा डेल्टा ए मीन बाय ए बार अच्छा डेल्टा ए मीन कते आछ छी 0.1 ए बार कते 15.5 ये हला रिलेटिव एरर बुझला अच्छा परसेंटेज एरर कते ना रिलेटिव एरर इनटू 100 relative error into 100 to ye kete hobo 0.1 by 15.5 into 100 to ye hela kete 10 by 15.5 then e prakar bahar kara jaisu value bujhla acha aa gote udaharan debi aa gote udaharan debi तमे ता पई ए सब कैलकुलेट करबो एडा जें लेंथ रथिला से प्रकार चलो धरिनियो मास को मेजरमेंट करा गला लेक्चर लकी नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन है ला नेवी ओके ना नेक्स्ट क्वेश्चन है ला लिखो गोटे ऑब्जेक्ट रो मास को मेजर करा गला मास ऑफ एन ऑब्जेक्ट ताको मेजर करा गला कोन कोन आसीला से वैल्यू गुडा को से वैल्यू गुडा का आसीला हमरो रीडिंग्स आसीला रीडिंग्स आसीला 20 केजी 19 केजी 21 केजी 19 केजी 21 केजी एगुडा सब रीडिंग आसला अच्छा वर्तमान क्वेश्चन हला कोन कोन सब काडिबो ट्रू वैल्यू काडो मीन एब्सोल्यूट एरर काडो रिलेटिव एरर काडो परसेंटेज एरर काडो कैलकुलेट कर लो खाली मुझे कही के टेबुल कर सब प्रथम कौन काढ़ ट्रू वैल्यू डा केमी काढ़ रिडिंग गुड़ा एवरेज नहीं कि काढ़ एरर गुड़ाक काढ़ एब्सोल्यूट एरर गुड़ाक काढ़ मीन एब्सोल्यूट एरर काढ़ रिलेटिव एरर काढ़ परसेंटेज एरर सर मीन एब्सोल्यूट एरर 0.8 आसले ताको 1 में बुया 0.8 रखी के ताको करबो
ତାକୁ 0.1 କରିଦବ, ତାକୁ ରାଉଣ୍ଡିଙ୍ଗ ଅଫ୍ କରିଦବ, କାରଣ ମେନ୍ ଭାଲ୍ୟୁ ଗୁଡାକ ଦଶମିକ ପରେ ଗୋଟେ ସ୍ଥାନ ଯାଇ ଥିଲା, ତ ଫାଇନାଲ ଆନ୍ସରରେ ବି ଆମେ ସବୁ ଗୁଡାକୁ ଦଶମିକ ପରେ ଗୋଟେ ସ୍ଥାନ ଯାଇ ହିଁ ରଖିବା, ତେଣୁକରି ତାକୁ 0.08 ରୁ ଆମେ ଦଶମିକ 1 ପ୍ଲେସ୍ ଯାଇ ରାଉଣ୍ଡ ଅଫ୍ କଲେ ସେ 0.8 ଅଛି ତ ଆମେ 0.1 ତ କରିପାରିବାନି, 1 କରିହବ। ଏଇଟାରେ 0.8 ଆସିଲା କି? ୟେସ୍ ସାର୍। ହଁ, ତ ଏଇଟାରେ ଦଶମିକ ପରେ ଗୋଟେ ବି ସ୍ଥାନ ନାହିଁ, ତ ଆମକୁ ଦଶମିକ ଯାଇ ଆମେ ଯିବାନି, ଦଶମିକ ରଖିବାନି, ତାର ପୂର୍ବ ସ୍ଥାନ ଯାଇ ତାକୁ ରାଉଣ୍ଡ ଅଫ୍ କରିବା। 0.8 କୁ ରାଉଣ୍ଡ ଅଫ୍ କଲେ 1 ହବ ସିଏ। ଓକେ ସାର୍। ତ ଆର ନେକ୍ସଟ କଲମ ହବ, ଆଚ୍ଛା ତ ଟ୍ରୁ ଭାଲ୍ୟୁ, ଟ୍ରୁ ଭାଲ୍ୟୁ ହବ ସମସ୍ତଙ୍କର ଏଭରେଜ ନେଇକି ବାହାର କରିବ। ଟ୍ରୁ ଭାଲ୍ୟୁ 20, ରିଲେଟିଭ ଏରର 0.05 ଏଣ୍ଡ ମିନ୍ ଆବସୋଲ୍ୟୁଟ ଏରର 1, ପରସେଣ୍ଟେଜ ଏରର 5। ଆଚ୍ଛା, ତ ଆର କଲମଟା ମୁଁ ଏଇଟା କରିଦଉଛି, ଏଇଟା ଏରର ପାଇଁ କଲମଟା କରାଯିବ, ଏଇଟା 0 ହବ, ଏଇଟା -1 ହବ, ଏଇଟା +1 ହବ, ଏଇଟା -1 ହବ, ଏଇଟା +1 ହବ। ତାପରେ ଆବସୋଲ୍ୟୁଟ ଏରର ପାଇଁ କଲମଟା କରାଯିବ, ଆବସୋଲ୍ୟୁଟ ଏରର ପାଇଁ କଲମଟା କରାଯିବ, ଏଇଟା 0 ହବ, ଏଇଟା 1 1 1 1 ହବ। ଏତିକି ହେଇସାରିଲା ପରେ ତାପରେ ମିନ୍ ଆବସୋଲ୍ୟୁଟ ଏରର ଟା କରାଯିବ, ଏଇ ସମସ୍ତଙ୍କର ଏଭରେଜ ହେଉଛି 1 2 3 4 4/5, ଇଏ ଆସୁଛି 0.8। ତ ଆକୁ ଆମେ ଦଶମିକ 1 ସ୍ଥାନ ଯାଇ, ଦଶମିକ ସ୍ଥାନ ଯାଇ ଲେଖିବାନି, ତା ପୂର୍ବରୁ ରଖିବା, କାହିଁକି କାରଣ ଏଗୁଡାକ ଦେଖ ଦଶମିକ ନାହିଁ, ରାଇଟ। ତ ଫାଇନାଲ ଆନ୍ସର ଟାକୁ ଆମେ 0.8 ଆସିଲା, ତାକୁ ରାଉଣ୍ଡ ଅଫ୍ କରିକି 1 କରିଦେବା। କାହିଁକି ରାଉଣ୍ଡ ଅଫ୍ କଲେ ବୁଝା ପଡୁଛି, କାରଣ ଆମର ଏ ଭାଲ୍ୟୁ ଗୁଡାକ ଦଶମିକ ଅଛି କି ନାହିଁ, ତ ଫାଇନାଲ ଆନ୍ସର ବି ଆମେ ଦଶମିକ ରଖିବାନି। ଦେଖ କାଲିର କ୍ୱେଶ୍ଚନ ରେ ଦଶମିକ ପରେ ଗୋଟେ ସ୍ଥାନ ଥିଲା, ତ ଆମେ ଫାଇନାଲ ଆନ୍ସର ଟାକୁ ବି ଦଶମିକ ପରେ ଗୋଟେ ସ୍ଥାନ ଯାଇ ହିଁ ରଖିଲେ, ସିମ୍ପଲ। ତାର ଏତିକି ଆସିଛି, ତ ରିଲେଟିଭ ଏରର ତାହେଲେ କେତେ ହବ, relative error is mean absolute error by true value, so 1/20, that is 0.05। acha percentage error asibo kono 5%, relative error into 100 asibo 5, to mu koibe ethire 5% error achi, kete error achi koiba 5% error achi। acha mu to mu jodi koibi mass of object ku lekho to tame kete lekhibo, khali 20 kg lekhi chhadi dabo na kemdi lekhibo taku, 20 plus minus 1 ଏ ପ୍ରକାର ଲେଖାଯାଏ, ବା ତମେ ତାକୁ 20 ± 5% ଏ ପ୍ରକାର ବି ଲେଖିପାରିବ। ଏତିକି ଯଦି ତମେ ବୁଝିଲ, ତାର ଅର୍ଥ ତମେ ଏ ଏରର ଗୁଡାକ ବିଷୟରେ ବୁଝିଗଲ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଏରର ନେକ୍ସଟ ଟପିକ କୁ ଯିବା। କାଲି କଥା ମୁଁ ଯୋଉ କହୁଥିଲି ଯେ ଗୋଟେ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟିରେ ଏରର ହେଲେ ଅନ୍ୟ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟିରେ ଏରର କେତେ ହବ, ସେଗୁଡାକ ପାଇଁ ହିଁ ତ ଆମେ ସବୁ ପଢୁଛନ୍ତି, ହେଲା କି? ଏଗୁଡାକ ସବୁ ତମେ ନିଜେ କ୍ୟାଲକୁଲେଟ କରିବା କଥା, ବୋର୍ଡ କୁ ନ ଦେଖିକି। ତମେ ସବୁ ବୋର୍ଡ କୁ ଦେଖିକି କପି କରିଦଉଛ, ବୋର୍ଡ କୁ ନ ଦେଖି ନିଜେ କ୍ୟାଲକୁଲେଟ କରିବା କଥା, ତାପରେ ମ୍ୟାଚ କରିବା କଥା। ହଁ, ମୋର କ୍ୟାଲକୁଲେସନ ଆଉ ସାର୍ଙ୍କ କ୍ୟାଲକୁଲେସନ ମ୍ୟାଚ ହଉଛି ନା ନାହିଁ, ମ୍ୟାଚ ହଉଛି? ତମେ ନିଜେ ନିଜେ କ୍ୟାଲକୁଲେସନ କଲେ ବି ମୋ ସହିତ ମ୍ୟାଚ ହଉଛି। ଆଚ୍ଛା, ଏକ୍ସାମରେ ଏ ପ୍ରକାର ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଲେ ନିଜେ କରିପାରିବ? ଆଚ୍ଛା, ତମର ସବଜେକ୍ଟିଭ ଟେଷ୍ଟ ହବନି ପରା, ସବଜେକ୍ଟିଭ ଟେଷ୍ଟ ହବନି। ଆଚ୍ଛା, ସବଜେକ୍ଟ ଟେଷ୍ଟ ନ ହେଲେ ତମକୁ ସେ ଫାଇନାଲ ଆନ୍ସରଟା ପଚାରିଦବ, ଅପସନ୍ ଏ 1%, ଅପସନ୍ ବି 2%, ଅପସନ୍ ସି 3%, ଅପସନ୍ ଡି 5%। ତମକୁ ଏ ପୁରା ଟେବୁଲ କରିକି କ୍ୟାଲକୁଲେଟ କରିକି ସେ ଫାଇନାଲ ଆନ୍ସରଟାକୁ ଡି, ଅପସନ୍ ଡି କରିକି ଟିକ୍ କରିବାକୁ ପଡିବ। କରିବାକୁ ଏତିକି ହିଁ ପଡିବ, ସେ ଅବଜେକ୍ଟିଭ ହଉ କି ସବଜେକ୍ଟିଭ ହଉ, ଖାଲି ସବଜେକ୍ଟିଭ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ରେ ପୁରା କାଲକୁଲେସନ ଟା ଖାତାରେ ଦେଖେଇବାକୁ ପଡେ, ଅବଜେକ୍ଟିଭ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ରେ ଏଗୁଡାକ ଦେଖେଇବାକୁ ପଡେନି। ଫାଇନାଲ ଆନ୍ସର ଟା କାଢି ସାରିଲା ପରେ କ୍ଲିକ କରିବାକୁ ପଡେ ଅପସନ ଟାକୁ, ଏତିକି ହିଁ କରିବାର ଅଛି କିନ୍ତୁ ସେ ଯାହା ବି କ୍ୱେଶ୍ଚନ ହଉ, ହେଲା। ଆଗକୁ ଯିବା, ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଲେଖ ଏରର ପ୍ରପଗେସନ, ପ୍ରପଗେସନ ଅଫ ଏରର। ନେକ୍ସଟ ମୁଁ ଲିଭେଇ ଦଉଛି, ନେକ୍ସଟ ହେଲା ନେକ୍ସଟ ହେଲା ପ୍ରପଗେସନ ଅଫ ଏରର୍ସ। ପ୍ରପଗେସନ ଅଫ ଏରର୍,
अच्छा तो कौन प्रोपगेशन ऑफ एरर धरिनियो मते कैलकुलेट करिवार अछि x a b मते कैलकुलेट करिवार अछि x a b उदाहरण पई धरिनियो मते कैलकुलेट करिवार अछि a पेन रो लेंथ आ a पेन रो लेंथ मिसे कि टोटल लेंथ केते बुझ पल्लो कौन कैलकुलेट करिवार अछि a पेन रो लेंथ हो a पेन रो लेंथ मिसे कि कौन टोटल लेंथ कैलकुलेट करिवार अछि तो तमे a पेन ला को कैलकुलेट करलो तापर a पेन ला को कैलकुलेट करलो तापर दे प्लस करलो प्लस कर दि मते कहिलो टोटल लेंथ केते अच्छा तमे जतले एडा को कैलकुलेट करलो किछ एरर रहिला तमे जतले कैलकुलेट नो मेजर करलो तमे जतले एडा को मेजर करलो सेडर भी किछ एरर रहिला तापर मते मिसे कि कहिलो तो टोटल मिशन रे केते एरर रहिला बुझ पडछो सेडा केमेदि सिंपल एडा एरर प्लस एडा एरर लेखो तो जदी हमें x equal to a plus b करूँ चुनती, ताहले, ताहले x रे एरर कहता होगा, x रे एरर होगा, a रे एरर प्लस b रे एरर, डन, है ना? केस वन करके लिख दियो आपको, केस वन, हम जब डीडा नंबर को मिस हो चो, प्रथम नंबर है जब किसी एरर हो ची, और दूसरे नंबर में जब किसी एरर हो ची, ताहले फाइनल रिजल्ट कहता एरर होगा, डीडा एरर को मिस ही दियो, एडा समस्या बुझा पड़ जाए एटा पिला को बुझा पड़े तो चलो सेकेंड केस टा ठीक भल देखा केस टू जदि एक्स ए माइनस बी है ताहले एक्स रे एरर केते हबो डेल्टा ए प्लस डेल्टा बी केते हबो डेल्टा ए प्लस डेल्टा बी ना ना, ना एरर भी प्लस ही हबो एडा ही मन रखिबार अछि हला एरर टा सब बेले प्लस हुए केमिति मु तुमको बुझौछि त ए प्लस थाउ कि माइनस थाउ आंसर से प्लस ही आसीबो केमिति मु बुझौछि देखो पुनः थोर उदाहरण नै जिबा ए पेन आ ए पेन राइट मते दरकार ए पेन रो लेंथ ए पेन रो केते बडो क्वेश्चन कोन ए पेन दा ब्लैक कलर पेन ए ब्लू कलर पेन रो केते बडो तो मते दरकार ब्लैक कलर पेन रो लेंथ माइनस ब्लू कलर पेन रो लेंथ अच्छा धरिन तुम मेजर कल ब्लैक कलर पेन लेंथ आसला 15.6 सेंटीमीटर केते 15.6 सेंटीमीटर ब्लू कलर पेन लेंथ आसला 5.6 सेंटीमीटर ये केते 15.6 ये केते आसला तो ये आडू केते बड़ो 10 किंतु ना एरर थाई पारे ए आंसर था 10 आउट सेडर एरर थाई पारे धरिन ए 15.6 रे एरर अछि 1 सॉरी 1 नै केते 0.1 माने आर वैल्यू डा जहां तुम 15.6 कहू हे पर 15.5 हे पर 15.7 एडर भी एरर अछि 1 सॉरी 0.1 ताकु हमें तो कहू 5.6 एडा केते हे पारे एडा भी पर 5.5 नहले 5.7 अच्छा तो हमें जतले सबट्रैक्शन करू छु से सबट्रैक्शन रिजल्ट केते हे पारे देखो ठीक है देखो ए कैलकुलेशन करै छी धरिनियो ए होउछि हमर 15.6 प्लस माइनस 0.1 राइट बी होउछि हमर केते बी होउछि हमर 5.6 प्लस माइनस 0.1 मते बाहर करिवार अछि ए माइनस बी राइट तो ए माइनस बी केते केते हे पारे ए केते हे पारे ए हे पारे 15.5 रो 15.7 भीतर किछि हे पारे ए मोर हे पारे 15.5 रो 15.7 जाय किछि हे पारे अच्छा बी बी केते हे पारे 5.5 रो 5.7 भीतर किछि हे पारे अच्छा तो ए माइनस बी डा केतरो केते भीतर हे पारे ए भाबिलो ये भी जरूरी न हो जे 10 ही हो ये भी केतरो केते भीतर हे पारे ए माइनस बी धरिन ये 15.5 होला ये 5.5 होला ताले कोन केते आछ मानत सुनो सुनो ए सॉरी 10 ये 15.7 होला ये 5.7 होला ताले आंसर केते आछबो ताले भी 10 आछबो किन धरिन ये 15.5 होला ये 5.7 होला ताले जदि ये 15.5 होला ये 5.7 होला ताले आंसर केते आछबो फेडिलो केते 9.8 ये 9.8 बे हे पारे 10 बे हे पारे 10 केते बेर हबो जदि ये 15.5 ये 5.5 भाई ये 15.7 ये 5.7 किनु जदि से 15.5 होला आ ये 5.7 होला ताले आंसर 9.8 हे पारे अच्छा आउ केते हे पारे जदि ये 15.7 होला ये 5.5 होला ताले 10.2 भी हे पारे हला तो
দেখো এ টোটালটারে বি জরুর নু যে সববেলে 10 হব ইয়ে বি কত কত হই পারে 9.8 রু 10.2 কে জন এক কথা বুঝা পড়লা ইন্দ্রাবতী বুঝা পড়লানি চলো সিম্পল কথা জিজ্ঞাসিনী গলা পুরী আনিবাকু কোন পুরী কিনি আনিবাকু তাকু তুমি কহিল কুড়িটা পুরী আনে কতটা কুড়িটা পুরী আনে সমস্ত মিশিকি খাইবা তো জিজ্ঞাসিনী পুরী আনিলা কতটা 20 প্লাস মাইনাস 2 কতটা আনলা 18 টাকে মেজারমেন্ট গুড়া সে প্রকার হুয়ে সে 20 টা আনিনি কত আনলা 20 আউ যেটা কম আনছে নলে 18 আনিথিব নলে 22 আনিথিব তো সে কত আনলা 20 প্লাস মাইনাস 2 হলা তো আমার এ হে গলা কত 20 প্লাস মাইনাস 2 আচ্ছা জিজ্ঞাসিনী আনিলা পরে প্রিয়দর্শিনী কে মু কইলি প্রিয়দর্শিনী তিনটা পুরি খাই দিও কতটা খাই দিও তো তিনটা পুরী খাইয়া পাই তাকে কইলি না না ওয়েট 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 তো প্রিয়দর্শিনী কতটা খাইলা 3 প্লাস মাইনাস 1 মানে চারটা বি খাইতে পারে নলে দুইটা 3 প্লাস মাইনাস 1 মানে সে চারটা বি খাইতে পারে বা দুইটা বি খাইতে পারে আচ্ছা কতটা রহিলা প্রশ্ন হচ্ছে কতটা রহিলা 70 प्लस माइनस तमे कहि परिबो जे 70 नै रहिला कहि परिबो कि हे परे से 22 टा आनि छी ये दिडा खाइ छी हे परे से 18 टा आनि छी ये चारटा खाइ दी छी चारटा खाइ दी छी सब पॉसिबिलिटी हे परिबो हे परे से 20 टा आनि छी एग्जैक्टली तीन टा खाइ देखो कोन कोन पॉसिबिलिटी अछि मु कहि दउ छी हे परे से 20 टा आनि छी ये तीन टा खाइ छी जदि जदि से केस ता हेथिबो ताले आंसर केता हबो 70 टा रहिबो राइट हे परे से 22 टा आनि छी ये चारटा खाइ छी তাহলে তাহলে 18 টা রইবো আচ্ছা হেই পরে সে 22 টা আনিছি এ দুইটা খাইছি তাহলে 20 টা রইবো আচ্ছা হেই পরে সে 18 টা আনিছি এ দুইটা খাইছি 16 হেই পরে সে 18 টা আনিছি এ চারটা খাইছি তো দেখিলা পুরা ভেরাইটি তো কেতরে রহিলা তুমি কই পারবে না 70 টা থেবো সেইটা বি প্লাস মাইনাস আসুছি না সেইটা প্লাস মাইনাস তো তাহলে তার সব রেঞ্জটা দেখি দেবা তো কোন কোন এটা হই পারে তো মতো দরকার বেসিক্যালি এ মাইনাস বি রাইট মতো দরকার কোন এ মাইনাস বি দরকার তো তুমি কই পারিবে এটা এক্সাক্ট 20 এটা এক্সাক্ট 3 তো এটা এক্সাক্ট 17 এ প্রকার কই পারিবে না হই পারে এটা এটা কত হই থাকে পারে এটা 22 বি হই থাকে পারে বা এটা 18 বি হই থাকে পারে আর এইটা কত হই থাকে পারে 4 বি হই থাকে পারে বা 2 বি হই থাকে পারে আচ্ছা তো ফেডিলা বলকো সে কত কত রেঞ্জ রহিতিবো সেটা কারণ কইছি তো হই পারে ইয়ে 22 ইয়ে 4 তাহলে 18 হেই পারে ইয়ে 22 ইয়ে 2 তাহলে 20 তো এই 18 বি হই পারে এ 20 বি হই পারে আউ কোন তো এই এইটা কোনে কি দুইটা দেখ হই গলা আচ্ছা হেই পারে ইয়ে 18 ইয়ে 4 14 হেই পারে ইয়ে 18 ইয়ে 2 16 হই গলা সব পসিবিলিটি হই গলা হলা না হলা ইয়ে 22 ইয়ে 4 হই পারে ইয়ে 22 ইয়ে 4 হলে 18 ये 22 ये 2 हेले 20 अच्छा ये 18 ये 4 हेले 14 ये 18 ये 2 हेले 16 तो फाइनल आंसर केतरो केते भीतर हे पारे देखलो ना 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 मु केते रु केते भीतर हे पारे पचो छी 16 भी हे पारे 16 टू 20 20 भी हे पारे ओ सॉरी सॉरी 14 भी हे पारे 20 भी हे पारे तो जरूर जे 17 ही होबो ये केतरो केते हे पारे 14 भी हे पारे 20 भी हे पारे हला से भीतर अच्छा तो इ देख ले ए एरर से केते रहला 6 नै 6 नै तमे काढिल 17 3 ए माइनस बी कोला आसु छे केते 20 माइनस 3 कोला केते आसु छे 17 आसु छे किन से जरूर नै जे 17 से 17 रु 3 अधिक 20 भी पारे 17 रु 3 कम 14 भी पारे तो ए एरर ता केते 3 3 प्लस माइनस 3 आ तमे लिख परबा 17 प्लस माइनस 3 राइट
ଏଇଠି ଯେମିତି ଲେଖୁଥିଲେ ନା 20 + -2 ଏଇଠି ଦେଖୁଥିଲେ 3 + -1 ଏଇଟାକୁ ଆମେ ସେମିତି ଲେଖିପାରିବା 17 + -3 ଓକେ ତ ଫାଇନାଲ ଆନ୍ସର ଟାକୁ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ଫାଇନାଲ ଆନ୍ସର ଟାକୁ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା 17 + -3 କେତେ ଜଣ ବୁଝିଲା ଏଇଟା ତ ଏଇଟା ହଉଛି ଏ ମାଇନସ ବି ର ଏରର ତ ଏ ମାଇନସ ବି ର ଏରର ଟା କେତେ 3 ସେଟା କୋଉଠୁ ଆସିଲା ଏ ର ଏରର ଆଉ ବି ର ଏରର କୁ ମିଶିକି ଏରର ଟା ସବୁବେଳେ ଆଡ୍ ହିଁ ହୁଏ କେତେ ଜଣ ବୁଝିଲା ଏଇଟା ହାତ ଉଠାଅ ଲେସନ୍ସ ଫ୍ରମ କଣ ପୁରୀ ବୁଝିଲ ତ ତ ଦେନ୍ ଡେଲ୍ଟା ଏକ୍ସ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଡେଲ୍ଟା ଏ ପ୍ଲସ୍ ଡେଲ୍ଟା ବି ହେଲା ତ ଏରର ଏ ରେ ଯଦି କିଛି ଏରର ଅଛି ବି ରେ ଯଦି କିଛି ଏରର ଅଛି ଆମେ ଏ ମାଇନସ୍ ବି କଲେ ତ ଫାଇନାଲ ଆନ୍ସର କେତେ ଏରର ହବ ସେ ଏରର ଏ ପ୍ଲସ୍ ଏରର ବି ହିଁ ରହିବ ହେଲା ଏମିତି କହିପାରିବନି ଯେ ସାର୍ ଏଇଟାରେ ଏରର ଥିଲା ଏଇଟାରେ ଏରର ଥିଲା ଏଠି ଥିଲା ପରେ ଦୁଇଟା ଯାକ ଏରର କଟିଗଲା କଟେନି ଦୁଇଟା ଯାକ ଏରର କଟେନି ହେଲା ଏଡ଼ର ଏରର ଥିଲା ଏଡ଼ର ଏରର ଥିଲା ପେଡ଼ି ଦେଲା ପରେ ଫାଇନାଲ ଆନ୍ସର ରେ ଏରର ରହିଲାନି କାହିଁକି ନା ସାର୍ ଦୁଇଟା ଯାକର ଏରର କଟିଗଲା ସେ ପକ୍ଷେ ଏରର କଟା କଟି ହୁଏନି କେବେ ସେ ଏରର ମିଶି ହିଁ ଯାଏ ସବୁବେଳେ ବୁଝିଲା କେସ୍ 2 ଆଚ୍ଛା ନେକ୍ସଟ କେସ୍ 3 ବୁଝିବା ଯେ ଯଦି ଆମ ଗୁଣନ କରିବାର ଅଛି କେସ୍ 3 ମତେ କରିବାର ଅଛି x ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଏ ଗୁଣନ ବି ବେଳେବେଳେ କରିବାକୁ ପଡେ ଧରିନିଅ ମୁଁ କହିବି ଏରିଆ କାଢ ଲେନ୍ଥ ଦେଇଦେଲି ବ୍ରେଥ ଦେଇଦେଲି ତାପରେ ପଚାରିଲି କଣ ଏରିଆ କାଢ ତ ତମେ କଣ କରିବ ଗୁଣନ କରିବନି କି ଲେନ୍ଥ ଇନ୍ ଟୁ ବ୍ରେଥ କରିକି ଫାଇନାଲ ଏରିଆଟା କାଢିବ ଆଚ୍ଛା ତ ଲେନ୍ଥ ରେ କିଛି ଏରର ଅଛି ବ୍ରେଥ ରେ କିଛି ଏରର ଅଛି ଏରିଆରେ କେତେ ଏରର ରହିବ ଏଇଟା ହେଲା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ ସେଇ ଟାଇପ୍ ର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ ଗୁଡାକ ତ କଣ ହବ ତ ଏଇଟା ହବ ଡେଲ୍ଟା ଏକ୍ସ ବାଇ ଏକ୍ସ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଡେଲ୍ଟା ଏ ବାଇ ଏ ପ୍ଲସ୍ ଡେଲ୍ଟା ବି ବାଇ ବି ତ ଏଇଟାକୁ ମନେ ରଖ ଫାଇନାଲ ରିଲେଟିଭ ଏରର ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ ରିଲେଟିଭ ଏରର ର ଆଡିସନ ପ୍ଲସ୍ ମାଇନସ ସମୟରେ କଣ ହଉଥିଲା ଫାଇନାଲ ଆବସୋଲ୍ୟୁଟ ଏରର ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ ଆବସୋଲ୍ୟୁଟ ଏରର ର ଆଡିସନ ହେଲା ଆଚ୍ଛା କେସ୍ 4 କେସ୍ 4 ଆଉ କଣ ରହିଲା ଏ ବାଇ ବି ତ ଯଦି ଏକ୍ସ ହେଲା ଏ ବାଇ ବି ବହୁତ ଜାଗାରେ କହିବାକୁ ପଡେ କେସ୍ 3 ସହିତ ଯେମିତି ମୁଁ କହିବି ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ହେଲା 15 କିଲୋମିଟର ଟାଇମ ହେଲା 3 ଘଣ୍ଟା ସ୍ପିଡ କେତେ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଟାଇମ କରୁଛ ଆଚ୍ଛା ମୁଁ କହିବି ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଏରର ଥିଲା ଟାଇମ ରେ ବି ଏରର ଥିଲା ସ୍ପିଡ ରେ କେତେ ଏରର ହବ ବୁଝିଲା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ ଟା ତ ସେ ଜାଗାରେ ଏରର ଟା କେମିତି କ୍ୟାଲକୁଲେଟ କରିବ ସିମ୍ପଲ ତା ଭଳିଆ ହିଁ ହବ ଦେନ୍ ଡେଲ୍ଟା ଏକ୍ସ ବାଇ ଏକ୍ସ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଡେଲ୍ଟା ଏ ବାଇ ଏ ପ୍ଲସ୍ ଡେଲ୍ଟା ବି ବାଇ ବି ଏମିତି ସେ ଫର୍ମୁଲାଟା ହିଁ ହୁଏ ସେ ପ୍ରକାର ହିଁ ହୁଏ ଏଇଠି ଯେମିତି ସେ ପ୍ରକାର ସେ ଫର୍ମୁଲାଟା ହିଁ ହୁଏ ସେ ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡାକ ଆସିଲା କୁଆଡୁ ଡିଫରେନ୍ସିଏସନ ୟୁଜ୍ ହେଇକି ଆସିଲା ମନେ ଅଛି ତମ ଡିଫରେନ୍ସିଏସନ ବର୍ତ୍ତମାନ ଟାଇମ ନାହିଁ ତେଣୁକରି ମୁଁ ଦେଖଉନି କାରଣ ତମ ବହିରେ ବି ସିଏ ଦେଖେଇନି କୁଆଡୁ ଆସିଲା ଏ ଫର୍ମୁଲା ଆଉ କିଏ ପଚାରନ୍ତିନି କି କୁଆଡୁ ଆସିଲା ଫର୍ମୁଲା କିନ୍ତୁ ଟାଇମ ଥିଲା ଆମେ ଦେଖେଇ ପାରିଥାନ୍ତେ ଡିଫରେନ୍ସିଏସନ କେମିତି ଆସିଲା ଆମ ପାଖରେ ଟାଇମ ନାହିଁ ସିଲାବସ ସରିବନି ଏକ୍ସଟ୍ରା ଜିନିଷ ପଢିଲେ ପ୍ରଥମେ ଆମେ ସିଲାବସ ସାରି ସାରିଲା ପରେ ତାପରେ ବର୍ଷ ଲାଷ୍ଟକୁ ଏସବୁ ଏକ୍ସଟ୍ରା ଏକ୍ସଟ୍ରା ଜିନିଷ ଗୁଡା ସବୁ ପଢିପାରିବା ବର୍ତ୍ତମାନ ବହିରେ ଯେତିକି ଅଛି ଆଚ୍ଛା ଠିକ ଫର୍ମୁଲା ମନେ ରହିବ ଚାଲ ଆ ଉପରେ କିଛି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ ସଲ୍ଭ କର ବର୍ତ୍ତମାନ ଆ ଉପରେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ ସଲ୍ଭ କର 4ଟା କେସ୍ ମିଶାଣ ଥିଲେ କଣ ହବ ଫେଡ଼ାଣ ଥିଲେ କଣ ହବ ଗୁଣନ ଥିଲେ କଣ ହବ ଆଉ ହରଣ ଥିଲେ କଣ ହବ ଚାଲ ହଁ ଆଉ ଗୋଟେ ମୁଁ ଛାଡିଦେଲି ଏ ଗୁଣନ ଆଉ ହରଣରେ ଦେଖ ତାକୁ କଣ ଲେଖିପାରିବ ଟୋଟାଲ ରିଲେଟିଭ ଏରର ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ରିଲେଟିଭ ଏରର ଦେନ୍ ଏ ପ୍ଲସ୍ ରିଲେଟିଭ ଏରର ଦେନ୍ ବି ଲେଖିପାରିବ ନା ମନେ ରଖିବା ପାଇଁ ତାକୁ ସେ ପ୍ରକାର ବି ଲେଖିଦିଅ ଯଦି ଏକ୍ସ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଏ ଇଣ୍ଟୁ ବି ଅଛି ବା ଯଦି ଏକ୍ସ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଏ ବାଇ ବି ଅଛି ତାହେଲେ ଫର୍ମୁଲା ଆମର କଣ ହଉଛି ତାହେଲେ ଫର୍ମୁଲା ଆମର ହଉଛି ଡେଲ୍ଟା ଏକ୍ସ ବାଇ ଏକ୍ସ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଡେଲ୍ଟା ଏ ବାଇ ଏ ପ୍ଲସ୍ ଡେଲ୍ଟା ବି ବାଇ ବି ଆକୁ କଣ ଲେଖିବା ରିଲେଟିଭ
ए फॉर्मूलाटा लिखले तुम मन रख रिलेटिव एरर इन एक्स इक्वल टू कौन रिलेटिव एरर इन ए प्लस ए प्रकार लिख ना ये केस फाइव रो कि कौ केस रहा तीन आउ चार रहा केस तीन आउ चार रो केस केस वन आउ टू रो कौन थिला केस वन आउ टू रो कौन थिला इफ एक्स इक्वल टू ए प्लस माइनस बी देन फॉर्मूला थिला डेल्टा एक्स इक्वल टू डेल्टा ए प्लस डेल्टा बी एटा कौन लिखिबो एटा लिखिबो एब्सोल्यूट एरर absolute error in ax equal to absolute error in a plus absolute error in b थर्ड और फोर्थ रूल पे परसेंटेज एरर इन एक्स इक्वल टू परसेंटेज एरर इन ए प्लस परसेंटेज एरर इन बी भी तो है परिवो यस सेडा भी लिखो टी साइड 100 100 100 गुण दे परिवो गुण दे लाख लिखा जाए परिवो परसेंटेज एरर इन एक्स इक्वल टू परसेंटेज एरर इन ए प्लस परसेंटेज एरर इन बी एडा भी लिखो এভাবে লিখলে মনে রহব ফর্মুলা গুড়াক নহলে ভুলে যাব বর্তমান আ উপরে আমি কোশ্চেন সলভ করিবা রেডি রেডি স্টেডি গো লেবেবি तो वर्तमान सुधा हमें पढ़ी चंती एरर कौन एरर टाइप कौन एरर को कैलकुलेट किंतु करा जाए तापरे जब तक हमें किसी कैलकुलेशन करूं तो जो गुड़ा को मेजरमेंट करा जाए सही गुड़ा का एरर थिले फाइनल आंसर एरर के पैसे बो सही जिस गुड़ा का मैं देख सारा चर्चा कैसे में देख ले किंतु कैलकुलेशन करने तक हुए कि कैलकुलेशन बहुत किच हुए ना और इन एक्स इक्वल टू ए टू द पावर फाइव प्लस बी टू द पावर सिक्स डिवाइडेड बाई सी टू द पावर टेन ए प्रकार के रही पारे ना x equal to sin a plus sin b by e to the power b किसी भी है पर है right calculation कौन सा अभी सामने बोलना होना है चार्ट पे calculation आ चुकी बहुत बड़ा calculation आ चुकी तो जब ये अन्य type का calculation आपको कौन होगा ताहले भी से solve होगा से गुड़ा का ticket entrance level का question देखिए की करीबा तो मैंने कितने level को जाए पा रहे थे board time इस चार्ट पे काम होगी आउ गुट्टे हो चुके case time गुट्टे हो चुके कोई दे अच्छा चलो वर्तमान एक गुड़ा करो क्वेश्चन सॉल्व करिबा तो लेंथ इक्वल टू 10 प्लस माइनस 1 मीटर ब्रेथ इक्वल टू 5 प्लस माइनस 1 मीटर फाइंड एरिया एडा कौन दी लेंथ दस टा कौन लेंथ एक कौन लेंथ रे एरर पांच टा कौन ब्रेथ वन टा कौन ब्रेथ रे एरर से पचार एरिया तो तुम एरिया भी काढ़ कौन काढ़ से एरिया रे एरर केते सेडा भी काढ़ काढ़ एडा को भी से प्रकार लिखिबो समथिंग प्लस माइनस समथिंग कल देख कौन फॉर्मूला लागिबो एडे केते नंबर केस एडा केस थ्री रो क्वेश्चन यस करो
एरिया हबा हाँ एरिया को एक्स नहीं जाओ एरिया को ए लिखले भी चलिबो कौन कौन से तुम्हें तुम्हारा क्लास दस हो ना अच्छा अच्छा सर डेल्टा एक्स बाय एक्स तो 0.3 बाहरी वाला डेल्टा एक्स बाय 0.3 बाहरी वाला फिर और डेल्टा एक्स कैलकुलेट करो अच्छा मत कहलो एरिया तुम्हारा कितने बाहर ला कहलो एरिया कितने बाहर ला 50 कौन है गला यार सुनो एरिया का फॉर्मूला कौन लेंथ इनटू ब्रेथ लेंथ इनटू ब्रेथ अच्छा तो ए एड कितने नंबर केस लागो छी 3 तो डेल्टा ए बाय ए को कते लिखा जाई परिवो डेल्टा एल बाय एल प्लस डेल्टा बी बाय बी ए फार्मूला रे यूज करके हम एरिया काट देबा ए फार्मूला रे यूज करके हम एरिया रे एरर काट देबा तब फाइनल लिख देबा अच्छा तो तुम जे ए फार्मूला रे यूज करिवो तो कते 10 * 5 कते एरिया कते आउसी 50 अच्छा तुम जदी ए फार्मूला यूज करिवो ताले डेल्टा ए बाय ए बाय ए केते पकाइबा 50 इक्वल टू डेल्टा एल बाय एल केते पकाइबा 180 अच्छा प्लस डेल्टा बी बाय बी अच्छा ताले ए टू डेल्टा एडा कैलकुलेट करले आसुनी के केते आसला ये डेल्टा ए बाय 50 इक्वल एडा केते 0.1 को प्लस एडा केते 0.02 तो ये केते आसला 0.12 तो डेल्टा ए ताले केते आसला 50 इनटू 0.12 कितना आउट सी ये 1.2 इनटू 5 तो कितना आउट सी 6 सर 1/5 तो 0.2 है सी बना हाँ 1/5 1/5 यस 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 इधर जीरो ए देखो मिस कर लो 1/5 डे कितने 0.2 तो ये कितना आउट सी 0.3 अच्छा तो इधर कितना आउट सी ताले 0.3 तो 0.3 लिखे 15 हाँ तो 15 अच्छा तो एरिया को कौन लिखा पता लिखा 50 प्लस माइनस 15 बड़ा है जो जी हाँ 15 बहुत बड़ा ही जाऊँगी तुम सब तीखे रहो होती है ना तुमको लागू ची बहुत बड़ा ही गला देखो तीखे कैलकुलेट करो देखो देखो सब तीखे ऐसी वो अच्छा ये एल जो भी दोनों को प्लस माइनस एक हो तो एल का कितने रुके थे ही पारे नौ ही पारे अब अगर ही पारे तो तीखे देख लो ये नौ भी ही पारे अब ये अगर भी ही पारे अच्छा बी का होती कौन पांच प्लस माइनस एक हो तो कितने कितने ही पारे ଆସିଲା ବୁଝିଲା କି ବିଭୁ ହଁ ସେମିତି ଦେଖିଲେ ବହୁତ ବଡ ଲାଗୁଛି ଭାବରେ ଏଇଟା ଏକ ଏକ ଥିଲା ଏଇଟା କଣ ଆମର 15 ପଳେଇ ଆସିଲା ଠିକ ଆସୁଛି ସେଥିଲାଗି ଡାଉଟ ହେଲା କି କିଛି ଭୁଲ ହେଇଯାଇଛି କ୍ୱେଶ୍ଚନ ରେ ଆଚ୍ଛା ଚାଲ ନେକ୍ସଟ ନେକ୍ସଟ ଚାଲ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ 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 ମେଜର୍ଡ डिस्टेंस मेजर करा गला बिटवीन टू सिटीज मेजर्ड बिटवीन टू सिटीज धरनियो आसिला अ केते आसिला 206 किलोमीटर आउ टाइम मेजरमेंट करा गला
टाइम मेजरमेंट करागला ये आसला दस घंटा अच्छा एडर है एरर प्लस माइनस 1 किलोमीटर एडर है एरर प्लस माइनस 1 आवर फाइंड कौन डिस्टेंस ऑफ टाइम कौन स्पीड काढ़ करो तो स्पीड भी काढ़ स्पीड रे एरर भी काढ़ सॉल्व है कि सर एरर तो 0.1 नहीं सकती है कितने मैंने बहुत बड़ा ये टेस्ट राउंड फिगर करे अच्छा देखियो चलो मैं कैलकुलेट करू छी तो स्पीड का फार्मूला कौन है कि डिस्टेंस बाय टाइम अच्छा तो एरर इन स्पीड का फार्मूला कौन होगा एरर इन रिलेटिव एरर इन डिस्टेंस प्लस रिलेटिव एरर इन टाइम अच्छा चलो एटा यूज करले हे जीवो 206/10 कितना आउछ 20.6 किलोमीटर पर आवर अच्छा एटा जदी कैलकुलेट करबा ताले डेल्टा वी बाय वी वी कते 206 इक्वल टू डेल्टा एस कते 1/206 प्लस डेल्टा टी 1/10 अच्छा तो ताले डेल्टा वी केता आसुची ए 206 डा नेके सेपर मल्टीप्लाई कर दियो मल्टीप्लाई कर देले ये जीव 1/206/10 तो कहते 1/20.6 तो कहते आप सोचिए हाँ कौन ला हेलो ना डेल्टा एस कहते 1/206 प्लस डेल्टा टी बाय टी 1/10 तो मतलब डेल्टा भी करेगा सर बी को 206 का ही नहीं आया ओ ओ भूल पके ली बी कहते 20.6 हां भूल पके ली तो ये ला 20.6 एस ठीक अछि ना दोस्त हां तो डेल्टा भी ताले कते हबो 20.6 1/206 प्लस 1/10 तो आको गुणिलो गुणले कते आसीबो 20
कोड़े पॉइंट छह बाई दुई छह जीरो पॉइंट एक प्लस कोड़े पॉइंट छह बाई दस के दुई पॉइंट जीरो सिक्स तो ये टोटल के आसला टू पॉइंट सिक्स आसला तो आम स्पीड को लिखी देबा के कोड़े पॉइंट छह प्लस माइनस 2.16 तो एड़ी जेतु दशम के ऊपर गोटे स्थान अछि एटा को दशम के ऊपर गोटे स्थान रखो 2.2 प्लस माइनस 2.2 किलोमीटर पर आवर बुझा पड़ल यस सर वर्तमान तमे मेथड बुझी गलो ए प्रकार तमे जते अधिक क्वेश्चन प्रैक्टिस करबो घरे तो अधिक तमरो एक्सपर्टाइज बढ़िबो 2.2 आमर कॉलेज रे गोटे जागा थिला ता नाम थिला 2.2 से गोटे माने रोड रोड थिला कोन तक बोछन सर्कुलर रोड थिला सकाळ उठि के पिला मान से एक्सरसाइज करे पे धाई बाबू जाउतले आ तार लेंथ थिला 2.2 से रोड रो तने से रोड को कह जाउतला 2.2 आज आंसर आसला 2.2 आसला नेक्स्ट केस को जिबा नेक्स्ट केस केस 5 लिखो एगुडा सो सिंपल सिंपल कैलकुलेशन थिला वर्तमान टिके कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन को जिबा से सब बेले कैलकुलेशन सिंपल सिंपल हुए नी पर बेले कैलकुलेशन कॉम्प्लिकेटेड भी हुए देखो केस 5 केस 5 इफ x इक्वल टू a टू द पावर अल्फा इनटू b टू द पावर बीटा बाय c टू द पावर गामा इनटू d टू द पावर डेल्टा ताहले सिंपल मन रख दियो अल्फा टाइम्स डेल्टा ए बाय ए प्लस बीटा टाइम्स डेल्टा बी बाय बी प्लस गामा टाइम्स एडा होची गामा गामा एमिति औ एमिति वाई होलिया डिजाइन वाई होलिया एमिति कर देबो ने देखो से वाई नो को पाछे एगुडा सब ग्रीक ग्रीक लेटर गुडा को अल्फा बीटा गामा डेल्टा देखो भले के लिखुची अल्फा बीटा एबले लंबा है कि रोय बोलान जो गामा डेल्टा ग्रीक लेटर गुडा को ए बी सी डी से टाइप गामा इनटू डेल्टा सी बाय सी प्लस डेल्टा इनटू डेल्टा डी बाय डी लिखो ताले ये हम फॉर्मूला मन रहा फॉर्मूला रहा ना नहीं मन रखा पड़ो रे घोषी घोषी मन रख हंड्रेड मल्टीप्लाई कर दे लिखि पार आकु वर्ड रे कोन लिखि परबे कहले रिलेटिव एरर इन एक्स इक्वल अल्फा टाइम्स रिलेटिव एरर इन ए प्लस बीटा टाइम्स रिलेटिव एरर इन बी प्लस गामा टाइम्स रिलेटिव एरर इन सी प्लस डेल्टा टाइम्स रिलेटिव एरर इन डी लिखि परबो लिख सही हिसाब लिखि दियो रिलेटिव एरर इन एक्स इक्वल टू अल्फा मल्टीप्लाइड बाय रिलेटिव एरर इन ए प्लस बीटा मल्टीप्लाइड बाय रिलेटिव एरर इन बी प्लस गामा इनटू रिलेटिव एरर इन सी प्लस डेल्टा इनटू रिलेटिव एरर इन डी बढ़िया गीत गाला भाई लगुच ना पूरा रिदमिक है कि बीटा इनटू रिलेटिव एरर इन बी प्लस गामा इनटू रिलेटिव एरर इन सी प्लस डेल्टा इनटू रिलेटिव एरर इन डी देखो से ऊपर थाउ कि तले थाउ आमर फॉर्मूला रे सब किसी प्लस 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 हेगे आसुची हंड्रेड मल्टीप्लाई कर ले से परसेंटेज एरर रही जीवो तो नेक्स्ट लाइन तुम्हें लिखो परसेंटेज एरर इन एक्स इक्वल टू अल्फा इनटू परसेंटेज एरर इन ए प्लस बीटा इनटू परसेंटेज एरर इन बी
plus gamma into percentage error in C plus delta into percentage error in D. Here we go. मुझे अलसुआ कारण मुझ पास हो जा तम मैंने पास है ना तो तम मैंने बड़ का फॉर्मूला लिखो लिख लो क्वेश्चन करिबा एथरो चलो एथरो क्वेश्चन करिबा लेखो क्वेश्चन है लाइक प्रकार x इक्वल टू a टू द पावर 5 इनटू b टू द पावर 6 बाय c टू द पावर 4 इफ परसेंटेज एरर इन a सर ऊपर को देखा जाऊंगी एट टू पावर कितने कितने जाना चाहिए एट टू पावर पांच मोर कैमरा तो देखा जाऊंगी अच्छा चेंज कर लिया ए टू द पावर पांच बी टू द पावर छह सी टू द पावर चार परसेंटेज एरर इन ए 2% परसेंटेज एरर इन बी 3% percentage error in C 1% fine percentage error in X kadilo अच्छा कैसे 32 अंकिता इंद्रावती अरे एगुड़ा को फास्ट फास्ट हवा कथा और हवा कथा अंकिता 32 आसला कौन मिशा फेण गुरु नाते टाइम दौ सोना 32 आसला अच्छा देख आर फर्मुला तुम लिखी पार ना देख आर फर्मुला हम डेल्टा एक्स बाय एक्स इक्वल टू 5 टाइम्स डेल्टा ए बाय ए प्लस 6 टाइम्स डेल्टा बी बाय बी बी प्लस प्लस कौन 4 टाइम्स डेल्टा सी बाय सी अच्छा डेल्टा ए बाय ए कते दैछि 2% डेल्टा बी बाय बी कते दैछि 3% डेल्टा सी बाय सी कते दैछि 1% तो कते आसला येला 10 येला 6 6 3 18 येला 4 तो कते 32% आसीछि 32 कहिबनि 32% कारण आम परसेंटेज एरर गुडा मिसाऊ ना तो फाइनल के परसेंटेज ही हम ना बुझीपार चलो नेक्स्ट क्वेश्चन एग्जाम रे वर्तमान नेक्स्ट क्वेश्चन जो लिखा से टाइप क्वेश्चन गुडा आसे देख क्वेश्चन टाइम पीरियड ऑफ ए पेंडुलम इक्वल टू 2 पाई रूट ओवर ऑफ एल बाय जी इफ एरर in length is 4% and error in g is 2% then find error in t
ପ୍ରଥମେ ଏ ଫର୍ମୁଲାଟା ଟିକେ କମ୍ପେୟାର କଲ x equal to a to the power a b to the power b ସେ ପ୍ରକାରର ଫର୍ମାଟ ରେ ଅଛି କି yes sir l to the power 1 l to the power 1/2 g to the power minus 1/2 हां देखो एटा तमे बुझी परिवार अछि जे रूट रो अर्थ होउछि कोन पावर हां सेटा तमे बुझी परिवार अछि तो बेसिकली एटा अछि टाइम पीरियड इक्वल टू 2 पाई इनटू l रो पावर हाफ बाय g रो पावर हाफ तो 2 पाई रे एरर नाही काहे कि 2 पाई इज अ नंबर आको कोन स्केल रे मेजर करा होउछि कि केते केते 2 पाई 1% रे एरर अछि हां 1% रे एरर अछि 1% yes sir to to edar ame jodi formula likhiba delta t by t tale keta hobo kahilo at 1/2 into delta l by l 1/2 into delta l by l plus minus 1/2 into g delta g by g na minus sir minus of kai asibo sir g achi tale achi to tar minus of hobo ni ना देखो फॉर्मूला टा देखो a टू द पावर a b टू द पावर b बाय c टू द पावर c आउ d टू द पावर d थिला ना a टू द पावर अल्फा b टू द पावर बीटा बाय c टू द पावर गामा आउ d टू द पावर डेल्टा थिला तो सेड c आउ d टा तळे थिला किन हमर फॉर्मूला 3% तले 3% हबो सर 3% हां यस तो प्रथमे तुमको ए फॉर्मूला बुझिवार अछि अच्छा से 2 पाईटा किछ नै 2 पाईटा को तुम छाड़ दबो ए क्वेश्चन रे तमे 2 पाई को जे छडा हे जे बस तार एरर किछ नाही सेडा बुझिवार अछि रूट रो अर्थ जे हाफ सेडा बुझिवार अछि आ तळे रहिले माइनस हबो नि तळे रो ऊपर रो से गुडा प्लस ही हेबे सेडा बुझिवार अच्छा ता पर फार्मूला पके दियो तो हाफ इनटू डेल्टा एल बाय एल केते पड़ गला 4% ए गुडा सो परसेंट रे पकोउ 4% हाफ डेल्टा जी बाय जी केते 2% ए आसीबो 2% प्लस 1% आंसर आसीबो 3% आसला की यस सर नेक्स्ट क्वेश्चन को जीबा चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को चलो अच्छा बेले बेले से एरर केते हला कहि नथिबो बेले से एरर केते हला कहि नथिबो जेमे धरि नियो तमको बुझियो पडिबो से एरर केते अछि जेमे धरि नियो से कहि दिछि गोटे स्केल नेली हला हमरो नॉर्मल स्केल नै कि मु लेंथ मेजर करली से आसला 12.3 सेंटीमीटर केते एरर केते 12.3 सेंटीमीटर एरर केते हां देखो कते 0.2 कते आसला वैल्यू डा लेंथ डा 12.3 सेंटीमीटर हां एरर कते अच्छा स्केल रे मार्किंग गुडा को कते के दिसला 1 मिलीमीटर लिखा थिला ना एरर था 1 मिलीमीटर बा तमे भाबिलो ए रीडिंग डा 12.3 न होइतले कते कते हे पर थांदा तार एक्स एपोर्ट साइड वैल्यू डा केते सपोर्ट साइड वैल्यू डा केते 12.2 नले 12.4 तो एरर केते 0.1 लेखाय तार अधिक एरर हबोनी तमे से स्केल नै के जते मेजर करू छ तमे 12.3 जते लेखिलो त हेथै परे 12.2 छले तमे दुई आडू टिके छले पाखा पाखी तमे देखो 12.3 कर देलो भाई परे 12.4 पाखा पाखी छले तमे देखो 12.3 लेखि देलो सेति के एरर हबो ना एमे त के भेइ नथि से 10.2 छले तमे ताको 12.3 लेखि देलो हबो के से बुढा केबे से बुढा हेले ताको पाठ छाड़ देबार अछि एरर टाइम 12.2 कि 12.4 लिख लिख ना भूल 12.3 12.2 12.3 लिखी से ना हूं तो 12.4 आड़क 12.3 लिखी पलि एरर ना एरर टाइम मेजर कले 0.1 सेंटीमीटर ये बेले बेले कही नमक जापर अच्छी जानवर सिंपल उपाय लास्ट डिजिट रे हिंदर थी 12.3 माने हे पारे 12.2 हे थाई पारे कि 12.4 हे थाई पारे तो सेडर एरर 0.1 बा तुम तक ए प्रकार में कोई पारियो तार लिस्ट काउंट करते 1 मिलीमीटर माने 0.1 सेंटीमीटर तो लिस्ट काउंट होउ छे एरर हला तो ए प्रकार से कोई दबो
ଲେନ୍ଥ ମେଜର କରାଗଲା 12.3 ଆସିଲା ରିଲେଟିଭ ଏରର କେତେ ଭାଉଛ କିଛି ଦିଆ ହେଇନି ରିଲେଟିଭ ଏରର ପଚାରି ଦେଲା ବୁଝିପାରିଲ ତ ଏଇଟା ଆବସୋଲ୍ୟୁଟ ଏରର କେତେ 0.1 ସେଣ୍ଟିମିଟର ଏକ୍ଜାମ ରେ ଲେଖିବା ପ୍ଲସ ମାଇନସ 0.1 ସେଣ୍ଟିମିଟର ଏଇଟା କ'ଣ ତ ରିଲେଟିଭ ଏରର କାଢି ପାରିବ ପର୍ସେଣ୍ଟେଜ ଏରର କାଢି ପାରିବ ସେଇ ଟାଇପ୍ର ଜିନିଷଟା ଲେଖ ଲେଖ ଏଇଟା ବି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଲେଖି ଦେଇଥାଉ देखो ए स्टूडेंट मेजर्स लेंथ ऑफ रॉड ए स्टूडेंट मेजर्स लेंथ ऑफ रॉड यूजिंग हिज स्केल निजर स्केल को सी यूज कला लेंथ मेजर कला ए स्टूडेंट मेजर्स द लेंथ ऑफ द रॉड यूजिंग हिज स्केल एज 12.5 सेंटीमीटर यूजिंग हिज स्केल एज एज 12.5 सेंटीमीटर एज 12.5 सेंटीमीटर फाइन डेल्टा एल फाइन एब्सोल्यूट एरर रिलेटिव एरर एंड परसेंटेज एरर କେତେ କେତେ ହେଇଥିବ କାଢ ଡେଲ୍ଟା ଏଲ୍ କେତେ ହେଇଥିବ 0.1 ହେଇଥିବ ତ ରିଲେଟିଭ ଏରର୍ଟା କେତେ ହେଇଥିବ 0.1 by 12.5 से घंटे रीडिंग एरर के टाइम मेजरमेंट कली ए घंटा को यूज कर 9 घंटा 29 मिनिट 25 सेकेंड तो हे पारे से 9 घंटा 29 मिनिट 24 सेकेंड पारे से 9 घंटा 29 मिनिट 26 सेकेंड तो एरर होची 1 सेकेंड रो जिन गुडा बहुत समय बुझा पड़े सी डायरेक्टली न कही पारे अच्छा आ गोटे क्वेश्चन कर देखा आ गोटे क्वेश्चन कर पा आउ कौन मेजर कर टाइम पीरियड तो मेजर कर देला हां स्पीड भी मेजर कर देला अच्छा ठीक अछि केस 6 लेखो केस 6 या आगुडा प्रकार कैलकुलेशन या आगुडा प्रकार कैलकुलेशन बहुत समय तमे देखि तो ए प्रकार आसे 1/x = 1/a + 1/b ए टाइप रो फार्मूला को जगह देखी कहीं टे मन पक रेजिस्टर देख ना r equivalent equal to 1/r1 + 1/r2 सीरीज रे सिंपल सीरीज रे r r = r1 + r2 तो क्वेश्चन पचार क्वेश्चन पचार पारे जे देख क्वेश्चन आसीपे जे आर ओन आर टू आर ओन धर 10 ± 1 ओम आर टू 20 ± 1 ओम सीरीज कनेक्शन करागला कौन करागला सीरीज कनेक्शन करागला आर इक्विवेलेंट केते हबो सीरीज कनेक्शन रे कौन हुए आर इक्विवेलेंट रो फार्मूला आर ओन प्लस आर टू तो आर ओन प्लस आर टू 30 ହେଇଯିବ ଆ ସେଇଟା ଏରର କେତେ ରହିବ କେସ 1 ବାଲା ଫର୍ମୁଲା ଲାଗିଯିବ ପ୍ଲସ ମାଇନସ 2 ଏଡର ଏରର ଏକ ଏଡର ଏରର ଏକ ସବୁ ଦୁଇ ପଳେ ଆସିବ କିନ୍ତୁ କୁଶନ ରେ ଦେ ପ୍ରକାର ଆସିଲା ଆର 1 10 ପ୍ଲସ ମାଇନସ 1 ଆର 2 ବି 20 ପ୍ଲସ ମାଇନସ 1 ପାରାଲେଲ କମ୍ବିନେସନ କରାଗଲା
parallel connection kara gala ta pare pacharibo r equivalent kada so parallel connection kon formula lagaibo 1 by r equivalent equal to 1 by r1 plus 1 by r2 acha eide error ta kon hobo eide r equivalent error ta kon hobo dekho eida kon si formula re fit houni ta pai gode alaga formula dekho right formula mo bhi mana pakai dochi delta x by x square equal to delta a by a square plus delta b by b square lekha eda hoche formula kwadu asila differentiation use kariki mane raibo माने रखा पड़ा आग जगह आसे ए प्रकार फर्मुला मिरर फर्मुला पढ़ी ऑप्टिक्स चैप्टर लाइट चैप्टर मिरर फर्मुला क्वेश्चन दे एरर बी रे एरर एतिकी एफ रे एरर केते तो ए प्रकार फार्मूला लगे काढिबो हला मन रखे तो से प्रकार क्वेश्चन गुडा गासले एडा लागिबो हां ए क्वेश्चन गुडा सॉल्व करो वर्तमान एडा सॉल्व करो एडा सॉल्व करो एडा केस 1 लागे के सॉल्व हेजिबो एडा सॉल्व करे पे केस 6 दरकार पडिबो करो देखिबा इधर कैलकुलेशन देखे लंबा हम कम से कम एडा तो फटाफट हो जाइथिबो ना एडा r इक्विवेलेंट ऑफ फार्मूला कोन होबो कि r इक्विवेलेंट ऑफ फार्मूला बा r1 प्लस r2 तो डेल्टा r इक्विवेलेंट ऑफ फार्मूला कोन होबो आइ होबो डेल्टा r1 प्लस डेल्टा r2 तो ये जीवो 10 प्लस 20 30 ये जीवो 1 प्लस 1 2 तो एडा फाइनल आंसर हे जीवो 30 प्लस माइनस 2 ओम असला अच्छा एडे एडे फार्मूला हबो 1/r इक्विवेलेंट इक्वल टू 1/r1 प्लस 1/r2 अच्छा ए फार्मूला लगेले हमर आसीबो 1/r इक्विवेलेंट इक्वल टू 1/10 प्लस 1/20 केते आसीए 3/20 r इक्विवेलेंट केते आसला 20/3 आसीछि यस मिश्रण फेरण गुणन हरण जहाँ को आसने पुण थे क्लास दुई को चल बस कर तो 1.4 डेल्टा एक्स इक्वल टू 1.4 अच्छा कैलकुलेट करिबा तो एडे फार्मूला लगेले हबो डेल्टा आर इक्विवेलेंट
by R equivalent square equal to delta A by A square plus delta B by B square. So delta R equivalent, delta R equivalent, delta R equivalent सिला कड़ी बार आउट. सिला ही कड़ी बार आउट. अच्छा, तो delta R equivalent by R equivalent क्या था इसकी? पूरी बाई तीन ही, तो पूरी बाई तीन रो square equal to delta A. Delta A कितने? एक ओ ओ एडम डेल्टा ए कहेंगे लिखिए डेल्टा आर वन बाई आर वन द स्क्वायर प्लस डेल्टा आर टू बाई आर टू द स्क्वायर ये प्रकार लिखा जाता है तो डेल्टा आर वन वन बाई दस द स्क्वायर प्लस टू बाई सॉरी वन बाई कोड़े द स्क्वायर तो डेल्टा आर इक्विवेलेंट ताहले कितने हम ये कोड़े बाई तीन सेपरेट को धरी पड़ा कोड़े बाई तीन द स्क्वायर इंटू वन बाई दस द स्क्वायर प्लस वन बाई कोड़े द स्क्वायर तो कोड़े स्क्वायर टा पुणे भितर को धरी पड़ा कैलकुलेशन सॉल्व करया कथा कौन कोड़े स्क्वायर टा भितर को धरी पड़ेले कोड़े द स्क्वायर बाई दस द स्क्वायर कते हबो 400 बाई 100 ये रहला 1 बाई 9 रहला कोड़े द स्क्वायर 400 ता छडा भितर को धरी पड़ेले तो 400 बाई 100 कते 4 प्लस 400 बाई 400 कते 1 तो 5 बाई 9 पांच बाय नौ माने कितने? सोनो पॉइंट कितने? फाइव जीरो पॉइंट फाइव पचास नौ पंचा पॉइंट चालीस हाँ जीरो पॉइंट फाइव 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 यही चलो अच्छा ये कुड़ी पॉइंट तीन माने कितने? ए कुड़ी बाय तीन माने कितने? सौ पॉइंट छः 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 यही चलो राइट तो फाइनल आंसर केते तुम लिखि परबो 6.7 प्लस माइनस 0.5 हे गेला ए टाइप रे करबा हो कोन ह आरे कोन कल्ला परे आरे कोन रे बात के के6 हां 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 ए फार्मूला गुडा को के6 रो एरर गुडा के काढिबा एरर गुडा के काढिबा अच्छा कैलकुलेशन कौन सब ये कि ना आहरी भी बहुत प्रकार कैलकुलेशन अच्छे तो अन्य किसी कैलकुलेशन आसे केमी करसन यूज हम डिफरेंशिएशन यूज हम गोटे क्वेश्चन मुझे तथा चल आउ गए क्वेश्चन करदे डिफरेंशिएशन यूज कर लिखि सारे कि फाइनल आंसर कौन हम फाइनल आंसर हम 6.7 प्लस माइनस 0.5 ओम फाइनल आंसर तो लेंस लेंस फार्मूला भी आसो मिरर फार्मूला भी आसो तो से एरर कैलकुलेशन करने सिक्स लगे सब भूली जाइ विभुदोषी लेंस फार्मूला कौन ना लेंस फॉर्मूला रे माइनस रहे मिरर फॉर्मूला रे प्लस रहे तो मिरर फॉर्मूला हबो 1 / f = 1 / u + 1 / v और लेंस फॉर्मूला हबो 1 / f = 1 / u - 1 / v माने रखो सब बोले लेंस फॉर्मूला रे माइनस ही रहे मिरर फॉर्मूला रे प्लस ही रहे फॉर्मूला दिले देखो देखिबा को समान ऑलमोस्ट तमर सरी लेंस फॉर्मूला मिरर फॉर्मूला अलिबा लेंस फॉर्मूला मिरर फॉर्मूला सरी गुडाक टेन्थ क्लास ना सरी नहीं होगी अच्छा हैला कि अच्छा ये आज हमर एरर टॉपिक दे सरीला अच्छा एरर रे कौन कौन अच्छी किए कही पारिबो चलो एरर रे कौन कौन अच्छी हम कौन कौन सब पढ़े किए कही पारिबो टाइप्स ऑफ एरर एरर सिक्वेंशियली स्टेप बाय स्टेप को मु जेमदी कहिसिली कौन कौन अच्छी टाइप्स ऑफ एरर तापरे टाइप्स ऑफ एरर कौन कौन तापरे कैलकुलेशन एरर कैलकुलेशन ऑफ एरर हमें पढ़ले एरर केम देखाइबो एब्सोल्यूट एरर मीन एब्सोल्यूट एरर रिलेटिव एरर परसेंटेज एरर तापरे हमें सिखले
propagation of error. Propagation of error. बेसिकली मेन टॉपिक थिला प्रोपगेशन एरर जे दीडा क्वांटिटी जदि किछ एरर अछि आ सेतिर को पकेई के हम कैलकुलेट करके आउ गो क्वांटिटी कैलकुलेट करू छी तो से फाइनल क्वांटिटी रे एरर केते रहइबो सेडा आज हम सिखले दीडा क्वांटिटी को ऐड कर देले फाइनल केते एरर होबो दीडा क्वांटिटी को सबट्रैक्ट करिक रे हम आउ गो क्वांटिटी कैलकुलेट करले सेडा रे फाइनल एरर केते होबो दीडा क्वांटिटी को मल्टीप्लाई करले से फाइनल आंसर एरर केते रहइबो दीडा क्वांटिटी डिवाइड करले से फाइनल आंसर एरर केते रहइबो सेटके छोटे अच्छा तो आज हमर ताले फर्स्ट टॉपिक सरीबो तापर तमे प्रिपरेशन करके काले के टेस्ट देबा स्टार्ट करो ए टॉपिक रु ऑलरेडी मो टेस्ट शेयर करथिली माने अछि से प्रकार बहुत गुडा टेस्ट अछि पतन चैप्टर सरला पर तमे जते टेस्ट देई परिलो कोठी आ मो गुटे मोर व्हाट्सएप स्टेटस रे गुटे शेयर करथिली आउ से शेयर कर देबी बहुत गुडा हैला सेटा हमर गुटे ऐप अछि इवोल्यूशन ऑनलाइन ऐप अछि तमे सेटा क्लिक करले तमरो वेब पेज को जाई के हो कि ऐप रे हो से टेस्ट तमे दे परि ऑनलाइन टेस्ट हैला तो नेक्स्ट टॉपिक कोन हां तो वर्तमान ए चैप्टर रे कोन कोन पढी छथि के कोइ परिबो ए चैप्टर स्टार्टिंग रो कोन कोन पढिले व्हाट इज फिजिकल क्वांटिटी पढिले तापर टाइप्स ऑफ फिजिकल क्वांटिटी पढिले तापर यूनिट्स टाइप्स ऑफ यूनिट्स यूनिट कौन पढ़ले टाइप यूनिट पढ़ले तापरे डाइमेंशनल एनालिसिस तापरे डाइमेंशन विषय रे पढ़ले यूनिट विषय टॉपिक दे सल्ला पर डाइमेंशन विषय रे पढ़ले डाइमेंशन कौन पढ़ले फर्टिलाइजर डाइमेंशन तापरे डाइमेंशन एनालिसिस केमिति बड़ बड़ क्वांटिटी डाइमेंशन केमिति काढिबो पढ़ले डाइमेंशन एनालिसिस यूज कौन पढ़ले केतरा यूज पढ़ले तीनटा यूज पढ़ले कौन कौन टू चेक करेक्टनेस ऑफ एन एक्सप्रेशन टू चेक करेक्टनेस ऑफ एक्सप्रेशन to derive new formula conversion of units acha dimension analysis padila pore tapre kon padile error analysis error bisoy ta padile error re kon kon padile error error kon sabu prathom error kon error type kon random error kon agreement of error systematic error kon random error bisoy example list of error kon personal error kon systematic error bisoy udaharan gura ko instrumental error kon zero error kon पर्सनल एरर कौन टॉप सैंपल एरर कैलकुलेट करने करबा कौन कौन एरर को कैलकुलेट करले हमें एब्सोल्यूट एरर रिलेटिव एरर परसेंटेज एरर मीन एब्सोल्यूट एरर परसेंटेज एरर मीन एब्सोल्यूट एरर मीन एब्सोल्यूट एरर अच्छा अच्छा टाइप पर सब लास्ट पर प्रोपगेशन ऑफ एरर प्रोपगेशन ऑफ एरर दीडा क्वांटिटी जदी एरर अछि हमें जदी ताको प्लस माइनस एडिशन मल्टीप्लिकेशन डिवीजन किछ गुड करूछो फाइनल क्वांटिटी ताले केते एरर आसीबो तारो छोटा केस हमें पढिले आउरी भी बहुत केस हेई परिबो तमे एतिक एक्सपर्ट हेई सारिला पोर बही गुडा को सरिला पोर तापे हम नेक्स्ट हम एंट्रेंस लेवल को जिबा हला एंट्रेंस लेवल एतिक ऊपर बिल्ड होबो तो 11th क्लास होची गुडा बहुत इंपोर्टेंट क्लास कारण तमे जत्ते भविष्यत एग्जाम गुडा को दबो से सब गुडा करे प्रश्न गुडा को से 11th क्लास में आसीबो स्पेशली 11th में आसीबो आ पिला 11th क्लास से पाठ पढंती ने से माने भाबंती 10th क्लास रे बोर्ड एग्जाम अछि हमें पढिबा 12th क्लास रे बोर्ड एग्जाम अछि हमें पढिबा 11th क्लास रे बोर्ड एग्जाम नहीं तमें पढ़वानी आ जिते सब कम्पिटेटिव एग्जाम गुड़ाक 11th क्लास मैंने क्वेश्चन पका 11th आउ 12th रु पका 50-60% 11th रु पका जोड़ा किए भी पढ़ ना तो एदर से 12th सरला पर जो बर्षे जो घर रही जो पढ़ाक पड़े जो कोचिंग सेन्टर को जो प्रिपेरेसन करवाक पड़े कहीं दुटा जिस गोटे 11th क्लास बिल्कुल पढ़ी ना था आ जितने कथा तुम 11th क्लास पढ़ी भी ये बोर्ड लेवल क्वेश्चन ला एग्जाम ऊपर डिपेंड करे कि एतिक रु आसी पारे बा आडु अधिक रु आसी पारे एंट्रेंस लेवल ला पढ़ना प्रथम कथा से बोर्ड ए लेवल नहीं पढ़ना 11th क्लास के पढ़ु तापर आ ऊपर को आरी डेप्थ रे तो तमे जदी एबड जदी भलो रे पढ़िबो ताले कोन होबो 12th पर तुमको आ वर्ष वेस्ट करबा को पड़िबो नी हला बा तमे 12th पढ़ू पढ़ू तमे जे कोन से एग्जाम दै के तमे पाई पारिबो देखो तुम जब आगुड़ प्रिपेयर कर तो तुम 12th क्लास पिला तुम ए लेवल आगुड़ प्रिपेयर कर दीचो अन्य पिला माने भाभी चंती जे हमर 12th सरला पर हम ए सब जिन प्रिपेयर करवा
ଆଉ ପରୀକ୍ଷା କାହିଁକି ଦେବାକୁ ଯାଉଛୁ, ଟ୍ରାଏଲ ପାଇଁ ଦେବାକୁ ଯାଉଛୁ, ଯେ ପରୀକ୍ଷା ହଲ୍ଟା କୋଉ ପ୍ରକାର ଦେଖିବୁ, ପରୀକ୍ଷାରେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ପେପର କୋଉ ପ୍ରକାର ଆସେ ଦେଖିବୁ, କୋଶ୍ଚିନ୍ ପେପର ପ୍ୟାଟର୍ନ ଦେଖିବୁ, ଏସବୁ ଚେକ୍ କରିବା ପାଇଁ ଆମେ ଏକ୍ଜାମ ଦେବାକୁ ଯାଉଛୁ। ସତରେ ଏକ୍ଜାମ ଆମେ ପଢିକି ଆଉ ବର୍ଷିକି 2 ବର୍ଷ ପରେ ଦେବା, ସେମାନେ ଏ ପ୍ରକାର ଭାବିକି ଯାଆନ୍ତି। ତ ତମେ ଯଦି ପଢିକି ଯାଇଥିବ ତ ତମର ସିଲେକ୍ସନଟା ହେଇଯିବ ସେଇଠି, ବୁଝିଲା, ଏ ପ୍ରକାର କରିବାକୁ ପଡେ। ଆଚ୍ଛା ଚାଲ, ତ କଣ କହୁଥିଲି ବର୍ତ୍ତମାନ ନୂଆ ଟପିକ କଣ ଲେଖ, ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର, ଇଏ ଛୋଟ ଟପିକ ନା, ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର। ଆଣ୍ଡ ରାଉଣ୍ଡିଙ୍ଗ ଅପ, ରାଉଣ୍ଡିଙ୍ଗ ଅପ ଟା ମୁଁ କାଲି କହିସାରିଛି, ରାଉଣ୍ଡିଙ୍ଗ ଅପ ଟା ମୁଁ କାଲି କହିସାରିଛି। ତମକୁ ଦଶମିକ କେତେ ସ୍ଥାନ ଯାଏ ରଖିବାର ଅଛି, ଆଚ୍ଛା ତାର ପର ନମ୍ବର ଗୁଡାକ ତମକୁ ଡ୍ରପ କରିବାର ଅଛି, ତ ଯୋଉ ନମ୍ବରଟାକୁ ଡ୍ରପ କରିବ ଦେଖ ସେ 5ରୁ ଅଧିକ ନା 5ରୁ କମ ନା 5, ସେ ଅନୁସାରେ କରିଦେବ ରାଉଣ୍ଡିଙ୍ଗ ଅପ। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆସିଲା ନା ନାହିଁ, କାଲି ମୁଁ ଯୋଉ କହିଛି ହାତ ଉଠାଅ, ଆସିଲା? ଆଚ୍ଛା ତାହେଲେ ରାଉଣ୍ଡିଙ୍ଗ ଅପ ଆଉ ପଡିବାନି, ଏ ଛୋଟ ଜିନିଷଟା କିଛି ନାହିଁ। ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର ଟା ପଡିବା, ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର ମାନେ କଣ? ତ ୟେସ୍ ବିଭୁ, ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର କଣ? ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର ଆମକୁ କହେ ଯେ ଗୋଟେ ରିଡିଂ କେତେ ଏକ୍ୟୁରେଟ। ଉଦାହରଣ ପାଇଁ ଦେଖ, ଉଦାହରଣ ପାଇଁ ଦେଖ, ତମେ 5 ଜଣ ପିଲାକୁ କହିଲ ଯେ ଏ ରଡ଼ର ଲେନ୍ଥ ମେଜର କର, ତ ଅଙ୍କିତା ତାକୁ ମେଜର କଲା 12.3 ସେଣ୍ଟିମିଟର ହେଲା, ସୋନାଲି ତାକୁ ମେଜର କଲା 12.36 ସେଣ୍ଟିମିଟର, ଅଙ୍କିତା ନର୍ମାଲ ସ୍କେଲ ନେଲା, ନର୍ମାଲ ସ୍କେଲ ରେ କେତେ ଥାଏ, ଦଶମିକ ଉପରେ ଗୋଟେ ହିଁ ଥାଏ ନା, 1 ମିଲିମିଟର ଥାଏ ନା, ସେ 12.3 ସେଣ୍ଟିମିଟର ମେଜର କଲା। ସୋନାଲି ଗୋଟେ ଭନିୟର ସ୍କେଲ ପରେ ନେଲା, ନେଇ କିଛି କେତେ ମେଜର କଲା, ଭନିୟର ସ୍କେଲ ପରେ ଦଶମିକ ଉପରେ 2 ସ୍ଥାନ ଯାଇ ତମେ ରିଡିଂ ନେଇପାରିବ, ସେ କଲା 12.36 ହେଲା। ପ୍ରିୟଦର୍ଶିନୀ ସ୍କ୍ରୁ ସ୍କ୍ରୁ ଗଷ୍ଟ ନେଲା, ସେ ମେଜର କଲା 2.364 ସେଣ୍ଟିମିଟର, କାହାର ରିଡିଂ ଟା ଅଧିକ ଏକ୍ୟୁରେଟ କହିଲ? ଦଶମିକ ପରେ 3 ସ୍ଥାନ ଯାଏ ମେଜର ହେଇଛି, ବୁଝିପାରୁଛ? ତ ଏ ରିଡିଂ ଅଧିକ ଏକ୍ୟୁରେଟ ତ ଆମେ କହିବା। ତ ଏ ଜିନିଷଟା ଦେଖ, ଯଦିଓ 3 ଜାଗା ସେମ୍ ଲେନ୍ଥର ହିଁ ରିଡିଂ କରାଯାଇଛି, କିନ୍ତୁ ଦେଖ ଇଏ ଅଧିକ ଏକ୍ୟୁରେଟ, ତାର ଟିକେ କମ ଏକ୍ୟୁରେଟ, ଇଏ ତାର ଟିକେ କମ ଏକ୍ୟୁରେଟ, ଇଏ ନୁହଁ। ଆଚ୍ଛା ଏଇ ଜିନିଷଟାକୁ କ୍ୱାଣ୍ଟିଫାଇ କରିବା ପାଇଁ ଆମେ କହୁ ଯେ ଆର ନମ୍ବର ଅଫ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର ଅଧିକ, ଆର ନମ୍ବର ଅଫ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର କମ, ଆର ନମ୍ବର ଅଫ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର ଆହୁରି କମ। ତ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର ଆମକୁ କଣ ଦିଏ, ଇଏ ବେସିକାଲି ଦିଏ ଯଦି ଗୋଟେ ରିଡିଂ ର ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର ଅଧିକ ତାହେଲେ ସେଇଟା ଅଧିକ ଏକ୍ୟୁରେଟ, ଯଦି ଗୋଟେ ରିଡିଂ ର ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର କମ ତାହେଲେ ସିଏ କମ୍ ଏକ୍ୟୁରେଟ। ତ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର ଇନ୍ ୱାନ୍ ସେନ୍ସ ଗିଭ୍ସ ଅସ୍ ଏକ୍ୟୁରେସି ଅଫ୍ ଏ ମେଜରମେଣ୍ଟ, ବୁଝିଲା? ଆଚ୍ଛା ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଯଦି ପଚାରିବି ଏଇଟା ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର କେତେ, ପ୍ରଥମେ ବୁଝିଦିଅ ତାପରେ ଲେଖିବା, ହାତ ତମେ କହିବ 3, କେମିତି 1, 2, 3 ଗଣିଦବ। ମୁଁ ଯଦି ପଚାରିବି ଏଇଟାରେ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର କେତେ, 1, 2, 3, 4 ଏଇଟାରେ କ୍ଲାସ ରେ ପଢି ଦେଇଛ କି ସ୍କୁଲରେ? ଆଚ୍ଛା ଯେ ସବୁବେଳେ ଏ ପ୍ରକାର ଏତେ ସିଧା ସିଧା ଗଣାଯାଏ, ସାଧାରଣତଃ ଏ ପ୍ରକାର ଗଣାଯାଏ, ଆଚ୍ଛା ଦେଖିବା କେତେ ତମେ ମନେ ରଖୁଛ ସ୍କୁଲରୁ ଦେଖିବା। 5.001 ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର କେତେ, 0.002 ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର କେତେ, ଆଚ୍ଛା 0.020 ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର କେତେ, ଆଚ୍ଛା 1.200 ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର କେତେ, ବିଭୁ ବିଭୁ କେତେ କେତେ, 4 4 4 ହେଲା, 1.200 କେତେ, 0.001 କେତେ, ଆଚ୍ଛା ବୁଝିଯାଇଛ ତ? ଆଚ୍ଛା ଅଧିକ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର ମାନେ ଅଧିକ ଏକ୍ୟୁରେଟ, କମ୍ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର ମାନେ। ଆଚ୍ଛା ଦେଖିବା ଆଉ ବି କିଛି ନେବି, 20 କେଜି କେତେ, କେତେ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର, 1।
ହେଲେ ଦୁଇଟା କୁ ହିଁ ଗଣିବା, ରାଇଟ ସାଇଡ ଯୋଉଟାକୁ ଗଣିବା। 20.0 kg କେତେ? ତିନି ତିନି। ଏଇଟାକୁ ବି ଗଣିବା, ଏଇଟାକୁ ବି ଗଣିବା, ଏଇଟାକୁ ବି ଗଣିବା। 20.00 kg କେତେ? ଚାରି ଚାରି। ଆଚ୍ଛା, କୋଡ଼ିଏ କୋଡ଼ିଏ ପଏଣ୍ଟ ଶୂନ କୋଡ଼ିଏ ପଏଣ୍ଟ ଶୂନ ଶୂନ ସମାନ ନୁହଁ କି? ଡେ ଟୁ ଡେ ଲାଇଫ ରେ ସମାନ, ଫିଜିକ୍ସ ରେ ସମାନ ନୁହଁ। ଫିଜିକ୍ସ ରେ କଣ ଡିଫରେନ୍ସ ଜାଣିଛ ନା, ଫିଜିକ୍ସ ରେ ସେ 20 kg କହିବାର ଅର୍ଥ, ବା ଆକୁ ଆଉ ଟିକେ ସିମ୍ପଲ କରିଦେବା, ଆଉ ଟିକେ ସିମ୍ପଲ କରିଦେବା, 5 kg 5.0 kg 5.00 kg 5.000 kg ଡେ ଟୁ ଡେ ଲାଇଫ ରେ 5.0 5.00 5.00 5.00 ସବୁ ଗୁଡାକ କଣ ସମାନ, କିନ୍ତୁ ଫିଜିକ୍ସ ରେ ସମାନ ନାହିଁ। କଣ କଣ ସମାନ ନାହିଁ, କଣ ଡିଫରେନ୍ସ ଦେଖ, ଆର ଅର୍ଥ ହେଲା ଯେ ଏଇଟା ଯୋଉ ସ୍କେଲ ରେ ମେଜର, ସ୍କେଲ ନାହିଁ କଣ, ଯୋଉ ବେଙ୍ଗ ମେସିନ ରେ ମେଜର କରାଯାଇଛି ସେଟାରେ ଏରର 1 ଅଛି। ସେଗୁଡାକର ମାର୍କିଂ ଗୁଡାକ କେତେ ଅଛି? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ଏ ପ୍ରକାର ମାର୍କିଂ ଗୁଡାକ ଅଛି। ଆଉ ତମେ ଯୋଉ ମେଜରମେଣ୍ଟ କଲ, ତମର ଆସିଲା 5 kg, ସେଇଟାରେ ଏରର କେତେ? 1 kg ଏରର କହିଥିଲି ନା, ଏରରଟା କେମିତି ଜାଣିବ ନ କହିଥିଲେ ବି। ତ ଏଇ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟରେ ଏରର ଅଛି 1 kg, ହେଇପାରେ ଇଏ 4 kg, ହେଇପାରେ ଇଏ 6 kg, ଲେଖା ହେଇଛି 5 kg। ଯେତେବେଳେ 5.0 କୁହାଯାଏ ତାର ତ ଏଇ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟରେ ତାର ମାର୍କିଂ ଗୁଡାକ ଅଛି 4.9 ଅଛି, 5.0 ଅଛି, 5.1 ଅଛି, ସେ ପ୍ରକାର ୱେଇଙ୍ଗ ମେସିନଟା। ତ ଏଇଟାର ହୁଏତ ଭାଲ୍ୟୁଟା 4.9 ହେଇଥାଇ ପାରେ ବା 5.1 ହେଇଥାଇ ପାରେ। ତ ଏଇଟାର ଏରର ହଉଛି 0.1। ଏଇଟା ଅତି ପ୍ରେସରେଟ ବାଲା ରିଡିଙ୍ଗ, 5.0 ଲେଖା ହେଇଛି ମାନେ ମୋଷ୍ଟଲି 4.9 କି 5.1 ଭିତରେ ହିଁ ହେଇଥିବ, କିନ୍ତୁ ଏଇଟାରେ 5 ଲେଖା ହେଇଛି ମାନେ 4 କି 6 ଭିତରେ କିଛି ହେଇଥିବ। ତ ଏଇଟା ଏଇଟାରେ କମ୍ ଏରର ବୁଝିଲା, ଏଇଟା ଅଧିକ ଏକ୍ୟୁରେସି ବାଲା ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ। ଏଭଳିଆ ଲେଖିବାର ଅର୍ଥ 0.01 ହେଇଥାଇ ପାରେ, ଏଇଟା 4.99 ବା 5.01 ହେଲା। ଏରର କେତେ ହେଇଥାଇ ପାରେ? 0.01, ଏଇଟା ଆହୁରି ଅଧିକ। ତ ଫିଜିକ୍ସ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ ରେ ସବୁ ଗୁଡାକ ସମାନ ନୁହଁ। ତ 5 ଆଉ 5.0 ଡିଫରେନ୍ସ ଅଛି, 5.0 ଆଉ 5.00 ଭିତରେ ଡିଫରେନ୍ସ ଅଛି। କିଏ ଅଧିକ ଏକ୍ୟୁରେଟ? ଏରର ବହୁତ କମ, ଏଇଟା ହେଇପାରେ 4 ହେଇପାରେ 6, ଏରର ବହୁତ ଅଧିକ ବୁଝିଲା। ଆର ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର ଆମେ କହିବା 4, ଆର ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର ଆମେ କହିବା 3, ଆର ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର ଆମେ କହିବା 2, ଆର ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର ଆମେ କହିବା 1। ଆଚ୍ଛା, ବର୍ତ୍ତମାନ ନର୍ମାଲ କ୍ୱେଶ୍ଚନ କୁ ଆସିଯାଉ। ଏ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଆଉ ଟିକେ ବୁଝିବା, ତ ଏଇଟା କେତେ କେତେ ହେଇପାରେ? ଏଇଟା ନାଇଁ, ଏଇଟା ଏଇଟା କେତେ କେତେ ହେଇପାରେ? 12.36 ବା 12.365। ଆଚ୍ଛା, ତ ଆମେ କହିବା 1, 2, 3, 6 ତାକୁ ଆମେ କହିବା ସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ, ଯେ ଆମେ ସର୍ଟେନ୍ ସେଟା ସେତିକି ହେଇଥିବ, ଲାଷ୍ଟ ଡିଜିଟ ଟା ତାକୁ ଆମେ କହିବା ଅନସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ। ନା ନା ନା, କିନ୍ତୁ ଲାଷ୍ଟ ଲାଷ୍ଟ ନମ୍ବର ଟା ଏଇଟାକୁ ଆମେ କହିବା କଣ ଅନସର୍ଟେନ୍, ମାନେ ସେ 12.36 ବି ହେଇଥାଇ ପାରେ ବା 12.36 ଫାଇଭ ବି ହେଇଥାଇ ପାରେ, ସେଟା 4 ନା ନାଇଁ କିଛି ଡାଉଟ ରହୁଛି, ତାକୁ ଆମେ କହିବା ଡାଉଟଫୁଲ ଡିଜିଟ ବା ଅନସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ। ବଳକା ଗୁଡାକ ଆମେ କହିବା କଣ ସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ, ସେଇଟା 12.36 ହେଇଥିବ ବୁଝିପାରିଲ। ଆଚ୍ଛା, ଏଇଟା 12.36 ଏଇଟାରେ କେତେ କେତେ ହେଇଥାଇ ପାରେ କହିଲ? ଏଇଟା 12.35 ହେଇଥାଇ ପାରେ ବା 12.37 ହେଇଥାଇ ପାରେ, ଏରରଟା ସେଇଟା ରହୁଛି, ଏଇଟା ଏରରଟା ଏଇଟା ରହୁଛି ହେଲା। ତ ଏଇଟା ସେ 6 ଆମେ କଣ କହିବା ଅନସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ ବା ଡାଉଟଫୁଲ ଡିଜିଟ। ଆଉ 1, 2, 3 ଆକୁ କଣ କହିବା ସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ। ଛୋଟ ଛୋଟ ଜିନିଷ ଗୁଡା କି ଦେଇଥିଲେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଳାଇ ଆସିବ, ଏକ ଶୁଣ ଏୟାର ଶୁଣ, ଏଇଟା ଏ ତିନି ତିନିଟାକୁ କଣ କହିବା ଡାଉଟଫୁଲ ଡିଜିଟ ବା ଅନସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ, ଏଇଟାକୁ କଣ କହିବା ବୁଝିଲା।
ଗୋଟେ ରିଡିଂରେ ସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ୍ ତାହାକୁ କୁହାଯାଏ ଆଉ ଅନସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ୍ ବା ଡାଉଟଫୁଲ ଡିଜିଟ୍ ତାହାକୁ କୁହାଯାଏ କେମିତି ଚିହ୍ନିବ ଜଷ୍ଟ ସେ ରିଡିଂ ଦେଇଦେଇକି ପଚାରିବ ହ୍ୱାଟ ଇଜ୍ ଦ ଡାଉଟଫୁଲ ଡିଜିଟ୍ ଇନ୍ ଦିସ୍ ଫୋର୍ ହାଉ ମେନି ସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ୍ ଆର୍ ଦେର୍ ହାଉ ମେନି ଅନସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ୍ ଇଜ୍ ଦେର୍ ହାଉ ମେନି ସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ୍ ଆର୍ ଦେର୍ ହାଉ ମେନି ଅନସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ୍ ଇଜ୍ ଦେର୍ ହାଉ ମେନି ସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ୍ ହାଉ ମେନି ଅନସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ୍ ଏ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ୍ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ୍ ପ୍ଲସ୍ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଅନସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ୍ ତାକୁ ମିଶିକି କୁହାଯାଏ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ୍ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ୍ ପ୍ଲସ୍ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଅନସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ୍ ତାକୁ ମିଶେଇ ଦେଲେ ତାକୁ କୁହାଯାଏ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର୍ ଇଏ ହେଉଛି ଆଉ ଗୋଟେ ଡେଫିନେସନ୍ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର୍ କ'ଣ ତ ଏଇଟା ସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ୍ କେତେ ଏକ ଦୁଇ ତିନି ଚାରି ଅନସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ୍ କେତେ ଏକ ଟୋଟାଲ୍ କେତେ ହେଲା ପାଞ୍ଚ ତ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର୍ କେତେ ତା ଡେଫିନେସନ୍ ହେଉଛି ଏଇଆ ହେଲା ଏଇଟାରେ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସେକେଣ୍ଡ ଡିଜିଟ୍ ଏକ ଦୁଇ ତିନି ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଅନସେକେଣ୍ଡ ଡିଜିଟ୍ ତମେ ଦେଖିବ ଅନସେକେଣ୍ଡ ଡିଜିଟ୍ ସବୁବେଳେ ଗୋଟେ ହିଁ ରହିବ ତେଣୁକରି ବେଳେବେଳେ କହିଦିଆଯାଏ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସେକେଣ୍ଡ ଡିଜିଟ୍ ପ୍ଲସ୍ ୱାନ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର୍ ଶୁଣିଥିଲେ ଡେଫିନେସନ୍ଟା ତମ ବହି ଏନ୍ସିଇଆରଟି ବହି ଅଛି ଆଜି ଘରକୁ ଯାଇକି ଏନ୍ସିଇଆରଟି ବହି ପଢିବ ଏ ଡେଫିନେସନ୍ ଗୁଡାକ ଯୋଉ ଯୋଉ ଜାଗାରେ ଆସିଲା ପେନ୍ସିଲ୍ ଧରିକି ତାକୁ କ'ଣ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ କରିବ ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର୍ ଡେଫିନେସନ୍ ଲେଖ ଚାଲ ଏସବୁକୁ ମୁଁ ଭଲ ରୂପେ ଲେଖି ଦଉଛି ଏଇଟା ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର୍ ଡେଫିନେସନ୍ ଲେଖ ଦ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର୍ ଅଫ୍ ଏ ରିଡିଂ The number of significant figures of a reading. The number of significant figures in a reading is like you, R like you only. The number of significant figures, the total of what is the page. The number of significant figures in a reading is total number of uncertain digits total number of uncertain digits plus 1 total number of uncertain ko jeli ki total number of certain digits plus 1 plus 1 udaharan pai example kare likho 415.37 cm ଉଦାହରଣ ପାଇଁ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ ଆମେ କହିବା ଅନସର୍ଟେନ୍ ଡିଜିଟ୍ ଆଉ ଏ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କହିବା ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଡିଜିଟ୍ ଅନସର୍ଟେନ୍ ର ଆଉ ଗୋଟେ ନାଁ କ'ଣ ଡାଉଟଫୁଲ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଏଇଟା ଲେଖିଲ ଲେଖିଦିଅ ଦ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର୍ସ ଇନ୍ ଦିସ୍ ମେଜରମେଣ୍ଟ ଇଜ୍ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର୍ସ ଇନ୍ ଦିସ୍ ମେଜରମେଣ୍ଟ ଇଜ୍ କେତେ ପାଞ୍ଚ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସିଗ୍ନିଫିକାଣ୍ଟ ଫିଗର୍ ଇନ୍ ଦିସ୍ ମେଜରମେଣ୍ଟ ଇଜ୍ ପାଞ୍ଚ ଆଚ୍ଛା ନେକ୍ସଟ ଲାଇନ୍ ଲେଖ higher the number of significant figures higher the number of significant figures higher is the accuracy higher the number of significant figures higher is the accuracy ar odiar artha hela jette adhik significant figure hobo tette adhik accuracy hobo
higher the number of significant figures, higher is the accuracy. Higher the number of significant figures, higher is the accuracy. Like, higher the number of significant figures, higher is the accuracy. Acha. Tapare, school de tumko rule gudaka koithile, kemiti significant figure ganibo. Lekhicho se rule gudaka. School de tumko koithibe na rule, how to count significant figure. Rule koi nahi. Acha. Ame se rule gudaka lekhibe ni, mu tumko khali just gote method koithibe mone rakho kemiti ganibo. To significant figure bahar karibar method hela. Left to right arrow goni goni chibo. Kalu left to right arrow goni ba. Goni ba sathe bale start kori ba. Jeta bale non zero digit to goni ba start kori ba. Hala. Mane. Epa karo. Dekho. Doi suno pancho point suno suno. Tini suno. Pancha point suno suno, tini echo. Suno point suno suno, tini echo. Suno point suno suno, tini echo suno. Echo. What do you want to start? Left to right. Left to right. Acha, count to capital start? Non zero digit. Acha, do you put it? Where do you want to start? Echo, do you, tini, chari, pancha, chaw, acha, eight. Eight non zero digit asla. Eight to goniba start karo. Eka dui tini chari pancho. Eight to goniba. Eight to move abo. Eight to goniba start gulibo. Eka dui. Eight to move abo. Eight to goniba start gulibo. Eka dui tin. Hello. So move abo left through. Then goniba kete will be start karibo. That's only non zero digit asibo. That's only goniba start. Zero zero asibo. Say what I go goniba start karibo. Nine. किंतु वंस तमर गणिबे स्टार्ट हे गला वंस तमर गणिबे स्टार्ट हे गला तापर जीरो गुडा को गणिबो हला एटा तम गणिबे स्टार्ट हे गला ना 3 ओ 1 ए जीरो गुडा को गणि ए तमर गणिबे स्टार्ट हे जैछ ना तो ए जीरो गुडा को ए जीरो गुडा को ए जीरो गुडा को गणि सो सिंपल नॉन जीरो डिजिट असला माने से गणिबे स्टार्ट करिवो तापर भीतर जीरो आछो गणिबो साइड जीरो आछो गणिबो किंतु गणिबे आरंभ रु जीरो आछो गणिबो नाकी केते सहज हला अच्छा तो ए प्रकार किबो 200 केजी ना एक ए जीरो गुडा का ए जीरो गुडा के भीतर डिफरेंस हला ए दशम को आसे जे दशम को आसे ने त मते ए दे गणिबो ए जीरो गुडा गणिबो एक्सेप्शन एक्चुअली एक्सेप्शन नो हा ए एक्सेप्शन नो हा ताको एक्सेप्शन करा जाय तार पछ गुडा कारण सुन कोन कारण हला कौन कारण ला सुनो देखो आर एक्चुअल आंसर कौन सुनो आर एक्चुअल आंसर होची आर आंसर 3 में हे पारे आर आंसर 2 में हे पारे आर आंसर 1 में हे पारे तो एंबिगुअस न हो तेन करी ताको कह दिया जाय छी ए दिना गणनी एक ही को देखो कौन असुविधा दा जो वेइंग मशीन तमे नेलो ना ना सुनो धरिनियो तमे गोटे वेइंग मशीन नेलो से वेइंग मशीन रे तार मार्किंग गुडा को एक एक परे आसे 108 नै 109 पद 200 201 202 ए कतर रीडिंग तार आसे सेटर तमे मेजरमेंट करलो आंसर केते आसले 201 ए सॉरी 200 तार तो एरर केते हिते पारे एक ना 109 पद हिते पारे बा 201 हिते पारे तो एरर केते हिते पारे एक अच्छा माने एडा सर्टन अराउंड सर्टन ताहले नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर केते हो 3 3 ना 3 ए 200 आसीला किन धरि ना से 198 199 200 201 ए सब कर मेजरमेंट करि पडथु स्केल रे तमे माने रेइंग मशीन तमे मेजरमेंट करलो से 200 आसीला कर तो एडा भी मेजरमेंट हे छि एडा भी मेजरमेंट हे छि एडा भी मेजरमेंट हे छि एडा एरर केते आसी पारे 3 पडे
1 ना 1 यही पारे 100 अनस्पद हेथिबो नले 200 एक हेथिबो तो एटा सर्टेन डिजिट डाउटफुल डिजिट कोन ना एटा ए लास्ट आउची डाउटफुल डिजिट ए लास्ट आउची डाउटफुल डिजिट एगुला को सर्टेन डिजिट बुझ पछो तो एटा हम कोबा सिग्निफिकेंट फिगर दीडा सर्टेन डिजिट प्लस गोटे अनसर्टेन कते तीन किन धरि नियो तमे जो वेन मेसन मेजरमेंट करलो से 100 अनस पर 200 200 को ए पर रीडिंग नथिला सेडर थिला 190 200 210 रे से रीडिंग देखौतला तमे मेजरमेंट करलो से देखैले केते 200 अच्छा एटा देखैलो अनसर्टेन ता कोट अछि एइते अछि अनसर्टेन डिजिट ता बुझि पछो अनसर्टेन डिजिट अछि एइटा एटा तम 200 आसुछि माने एटा केते के थई थई पारे 190 हिते पारे बा 210 हिते पारे एरर केते 10 10 लखे एरर अछि तो डाउटफुल डिजिट ता एइटा एइडे एइडे डाउटफुल होछि बुझि पछो तो एइडा रे सिग्निफिकेंट फिगर केते होबो 1 2 ये सेकंड डिजिट ये अनसर्टेन डिजिट तो ये सेकंड डिजिट गोटे अनसर्टेन डिजिट गोटे टोटल केते आला 2 एडा सिग्निफिकेंट फिगर केते 2 किनो धरि नियो तमे जो वेइंग मशीन मेजरमेंट करलो 10 10 देखाय नि से 100 100 देखाय 100 केजी 200 केजी नेक्स्ट केते देखैबो से प्रकार वेइंग मशीन ला सेटा हां तो डाउटफुल लिजिट एटा सीधा सेडा ही डाउट होउची से सेडा 200 हे पारे बा सेडा 100 भी हे पारे बा 300 भी हे पारे तो एडा होउची डाउटफुल लिजिट आउ सेकंड डिजिट नै तो ला एडा ताले केते गेला गोटे सिग्निफिकेंट फिगर गोटे डिफरेंस बुझुछ तो जदी से वेइंग मशीन दा ए टाइप रो वेइंग मशीन ताले तार सिग्निफिकेंट फिगर केते 1 जदी से वेइंग मशीन दा ए प्रकार रो वेइंग मशीन ताले से सिग्निफिकेंट फिगर केते 2 जदी से वेइंग मशीन दा ए प्रकार वेइंग मशीन ताले सिग्निफिकेंट फिगर केते 3 अच्छा तो आर आंसर किछि भी हे पारे डिपेंडिंग ऑन तमे जो वेइंग मशीन यूज करिजो एडा को प्रकार रो तो जदि किछि कुआ हिनि वेइंग मशीन को प्रकार रो ताले आंसर केमि लिखिबा रूल कहे एक लिखि दियो रूल कहे एक लिखि दियो तो तेन करे से माने कहंती दिरा सुनु छाडी दियो एनो ना छाडी बोल तो से कहितबो को प्रकार वेइंग मशीन दा ताले आर आंसर दुई भी हे पारे आर आंसर तीन भी हे पारे एंट्रेंस लेवल बोर्ड लेवल रे आकु समस्त कहबे जे आर आंसर केते होबो एक होबो किंतु एंट्रेंस लेवल रे आर आंसर एक भी हे पारे दुई भी हे पारे तीन भी हे पारे चार होबन चार होबन डिपेंड करछ सेम मशीन दा को प्रकार रो आ ए गुडा सब एचसी वर्मा आ अन्य बोई गुडा के दिया आइछ एनसीईआरटी बोई रे ए जेंस गुडा तो नाही एनसीईआरटी बोई कहबो खाली ए केते लिख दियो एक लिख दियो बुझला स्कूल रे तुमको पचार ले केते कहबो एंट्रेंस रे पचार ले केते लिखबो थाई पारे हां ऑल ऑफ द अबव पर ऑप्शन थाए बहुत सुना चलो आज पई हते की अच्छा सिग्निफिकेंट फिगर गणबार गणत ठीक अछि तो टॉपिक सरीला काले की हां और रूल देखो रूल होची स्टार्ट काउंटिंग फ्रॉम लेफ्ट देखो स्टार्ट हां केमिदि गणिबो केमिदि एबे डाकिसले सिग्निफिकेंट फिगर कोन मतलब हमें डाकिसले गणिबो केमिदि स्टार्ट काउंटिंग फ्रॉम लेफ्ट फर्स्ट हला स्टार्ट काउंटिंग फ्रॉम लेफ्ट लेफ्ट रु गणिबो राइट आड़ को सेकंड हला start counting from non zero digit start counting from non zero digit left ru jete bele move houcho tar artha hela zero guda ko ganani jete bele non zero digit asibo seitu ganiba start karo hela third hela count the rightmost zeros if they come after decimal काउंट द राइट मोस्ट जीरोस हम लेफ्ट टू राइट आर गोनी गोनी जाउछ ना तो लेफ्ट जीरो गुडा तो गोनी बनि क्लियर हे गला नॉन जीरो गोनी स्टार्ट करबो तो राइट मोस्ट जीरो गोनी माने नै तो कथा होउछि
count the rightmost zeros if they come after decimal point. If they come after decimal point. If they come after decimal point. हाँ क्यों खाली टू थिले टू पॉइंट जीरो जीरो थिले कैसा होगा थ्री होगा अच्छा टू जीरो जीरो थिले डेसिमल पर जीरो आस्ते कौन बनी अच्छा जीरो पॉइंट टू जीरो थिले एड कौन बनी स्टार्ट करो एड कौन बनी इट्स लाइक क्यों ना देखो नॉन जीरो डिजिट को सब वाले कौन बनी आउट भाषा कोई आउट गले नॉन जीरो डिजिट को सब वाले कौन बनी जीरो को कौन बना नहीं लेफ्ट साइड थिले कौन नहीं मधुर थिले कौन राइट साइड थिले डेसिमल देखी की डिसाइड करो डेसिमल पर आसले कौन ना कौन नहीं ए प्रकार भी मन रख पार बहुत उपाय अच्छे मन रख अच्छा नेक्स्ट नेक्स्ट आउ गोटे जिनस आउ गोटे जिनस देखो बहुत समय रे ए प्रकार थाए 5.60 into 10 to the power 3 साइंटिफिक नोटेशन थिले कौन करबो एडा नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर कते आंसर होची एडा को भूल जाओ एडा रे जतरा सिग्निफिकेंट फिगर आंसर कते हाँ माने इन साइंटिफिक नोटेशन फॉरगेट अबाउट द पावर ऑफ 10 काउंट द नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर हियर दैट्स द आंसर माने रहबो हे गेलो सिग्निफिकेंट फिगर काहे की डिफाइन करा जाय छी एडो कोन जिन थोड़ा जाना पड़े सिग्निफिकेंट फिगर हमको को जिन से जाना पड़े एरर अधिक एक्यूरेसी ना कम एक्यूरेसी रीडिंग अधिक एक्यूरेट माने सिग्निफिकेंट फिगर अधिक रीडिंग टा कम एक्यूरेट माने सिग्निफिकेंट फिगर से जिन से जाने बा पे सिग्निफिकेंट फिगर नारे गोटे कांसेप्ट रखाई छी हे गला सर लिखि चंदे हमें higher the number of significant figures higher the accuracy lekhi chandi ami bas sahi gala ha ha share rule gude ko tame either e prakar lekhi paribo ba bohi je lekhi se prakar lekhi paribo apan second jo kahili bohi re bahut guda ko aithibo bahut guda ko aithibo